اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین نیوز ون سے افطار کی خصوصی نشریات برکت رمضان کے ساتھ آپ کا میزبان شبیر ابو طالب آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج پاکستان میں ہم دوسرے روزے کی افطار کریں گے یعنی اپنا دوسرا روزہ کھولنے کی نیت کریں گے اور دنیا کے مختلف ممالک میں ہمارے مسلمان بھائی آج اپنے تیسرے روزے کی افطار کی جانب بڑھیں گے. ایک بار پھر آپ کے سامنے روحانی کیف و سرور سے مزین نشریات پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. ان مشکل حالات میں ہم اور ہمارے اسٹاف کے تمام ممبرز جو ہے وہ آپ کے لیے ایک ایسی نشریات لے کر آ رہے ہیں اور آپ دعا بھی کریں گے کہ رب تعالیٰ ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم لے کر آ سکیں جو گھر بیٹھ کر آپ کو حقیقی رمضان کا کیف و سرور پہنچا سکے. محترم ناظرین آج ابھی ہم آپ کے لیے مختلف قسم کے ایونٹس, مختلف قسم کے سوالات, مختلف قسم کے جوابات, مختلف قسم کی گفتگو, مختلف قسم کے تخیلات کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. کچھ بات میں کروں گا, اس کے بعد ہم وقفے پہ جائیں گے, واپس آئیں گے تو ہمارا سیگمنٹ ہوگا آؤ بات کریں. اور آؤ بات کریں میں آج ہم بات کریں گے بازاروں کی رونق پر, یعنی پچھلی رمضان کو جو رونقیں تھیں وہ اور اس رمضان کو بازاروں کی جو صورت حال ہے اس پر ہم بات کریں گے. ٹیلی فون لائنز ہماری تھرو آؤٹ پوری نشریات میں کھلی رہیں گی, آپ جب چاہیں ہمارے سیگمنٹس کے مطابق کوئی سوال کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. تو آؤ بات کریں میں خصوصیت کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ آپ ہم سے بات کریں اس موضوع پر کہ بازاروں کی رونق اور بازاروں کے حوالے سے اس وقت مارکیٹس کے حوالے سے جو صورتحال ہے اس پہ آپ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. آگے چل کر ہمارا سیگمنٹ ہے احتیاط لازم ہے, جس میں حکیم شاہ نذیر ہمارے ساتھ ہوں گے. ہم روزانہ ان سے پوچھتے ہیں کہ صحت کے بارے میں ہمیں ٹپس دیں اور بتائیں کہ بیماری کے لیے دوا استعمال کرنے یا ڈاکٹرز کے پاس جانے سے پہلے ایسی کیا احتیاطیں ہیں جو ہم کر لیں تو وہ بیماری سے یا اس بیماری سے ہم محفوظ رہیں گے. آگے چل کے ہمارا سیگمنٹ ہوگا ایک نیکی. ایک نیکی میں آج ہمارے ساتھ ہوں گے اخوت فاؤنڈیشن کے ریپرزینٹیو. ان سے پوچھیں گے وہ خلق خدا کی خدمت کس طرح سے کر رہے ہیں اور کس طرح ہم اس میں ان کے ساتھ یا ان کا ساتھ دے سکتے ہیں. بزم علم و عقیدت, جس میں آج ہمارا موضوع ہوگا عذاب الہی, چونکہ اس وقت بھی جو صورتحال ہے وہ بھی اور ویسے بھی لوگ سمجھنا چاہتے ہیں کہ اصل میں عذاب الہی کیا ہے, آزمائش کیا ہے, امتحان کیا ہے, قہر خداوندی کسے کہتے ہیں, پچھلے انبیاء پر کس طرح سے یا ان کی امتوں پہ کس طرح سے عذاب الہی کی صورتیں آئیں اور ہمارے ساتھ کیا ہونے جا سکتا ہے یا ہو سکتا ہے, ہمیں کس طرح تیار رہنا چاہیے اس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو. تو عذاب الہی آج بزم علم و عقیدت میں ہمارا موضوع ہوگا. علامہ پیر سید مظفر حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. افطار مزیدار میں شیف معراج آج بنائیں گے نمکین لسی اور چکن سموسہ, یہ ہمارے سامنے وہ بنائیں گے, پکائیں گے اور ہم افطار کے وقت اس کو کھا کے بتائیں گے کہ انہوں نے کیسا پکایا. برکت افطار میں مناجات ہوگی اور اسی طرح سے دعا ہوگی خصوصی عین افطار کے وقت, جب کراچی اور اس کے مضافات میں افطار کا وقت ہونے والا ہوگا تو برکت افطار ہمارا سیگمنٹ ہوگا جس میں مناجات کے ساتھ ساتھ خصوصی دعا بھی ہوگی. درس تراویح میں علامہ نثار اجاگر صاحب روزانہ کی طرح آج دوسری تراویح کیا درس دیں گے قرآن پاک کا. تو اس طرح سے ہماری ٹرانسمیشن ہوگی, سوالات مختلف ہوں گے, سیگمنٹس وہی ہیں, گفتگو مختلف ہوگی اور چاہتے ہیں کہ آپ اس میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. آج میں آپ کے سامنے جو ابتدائیہ پیش کرنا چاہتا ہوں وہ ہے دعا سے متعلق. یہ بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی سعادت ہے, بہت بڑا ترہ امتیاز ہے میرے لیے, آپ کے لیے, ہم سب مسلمانوں کے لیے کہ ہمیں یہ سکھایا اور بتایا گیا ہے کہ جب بھی گناہ ہو جائے تو دعا کرو رب تعالیٰ سے کہ وہ آپ کے گناہوں کو معاف کر دے. جب بھی کوئی کام نہ ہو رہا ہو تو اللہ کے حضور گر گرا کر دعا کرو, کام ہو جائے گا. ہمارے اور آپ کے لیے سعادت ہے کہ ایک راستہ بتایا گیا ہے, ہوتا ہے نا مجھے کچھ سجھائی نہیں دیتا, تو مسلمانوں کے لیے سجھائی دینے کے لیے ایک راستہ ہے وہ ہے دعا کا, کہ آپ دعا کریں آپ کا وہ کام ہو جائے گا. اب دعا کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, اس کی فضیلت کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں ہم رب سے یہ مانگتے ہیں کہ اے اللہ میرا بیٹا امتحان میں پاس ہو جائے, یا ہم یہ دعا کرتے ہیں اے اللہ میری بیٹی کا اچھی جگہ رشتہ ہو جائے, یا ہم یہ دعا کرتے ہیں اے اللہ میری جو مالی تنگ دستی ہے, مالی پریشانی ہے وہ دور ہو جائے, مجھے جاب مل جائے, میرا کاروبار چمکے, میری دکان چلے, میرے دفتر میں جو ہے وہ چہل پہل ہو, لوگ آ رہے ہوں جا رہے ہوں, کام ہو رہا ہو, مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا. جب ہم یہ ساری دعائیں کرتے ہیں
तो सवाल ये पैदा होता है कि रब को तो ये सारा मालूम है, रब तो हमारे कल्ब के या कुलूब के हाल को हमसे बेहतर जानता है, वो हमारी शहरक से ज्यादा करीब है, तो उससे फिर मांगने की क्या जरूरत है, सवाल आता है। तो इसका जवाब यह है कि, और ये जवाब भी सआदत है, आप सुनिएगा जरा गौर से, कि हमारा रब हमसे इतना प्यार करता है, इतनी मोहब्बत करता है कि 70 माएं मिलके जितना प्यार नहीं दे सकती, उतना रब अपने एक एक बंदे से मोहब्बत और प्यार का रिश्ता रखता है। अंदाजा लगाएं, जब दूध की जरूरत हो तो माँ भाग भाग के आती है, मेरा बेटा या मेरी बेटी, मेरी औलाद बिलक रही है, प्यास, भूख। आप ये देख ले कि आजकल के दौर में पैंपर चेंज करना, कपड़े पहनाने की अगर जरूरत हो, नहलाने की जरूरत हो, लग जाए, बच्चा गिर जाए, माँ तड़प उठती है और उसकी तरफ लपकती है उसको बचाने के लिए, इतनी शफीक होती है माँ। और रब ऐसी 70 माओं से भी ज्यादा शफीक है। तो अब उससे हम दुआ मांग रहे हैं, वो हमारे दिलों के हाल को तो जानता है, फिर क्यों दुआ मांग रहे हैं, सवाल होता है। तो सवाल का जवाब यह है कि रब को ये पसंद है कि मेरा बंदा मुझसे बार बार मांगे। रब ये चाहता है ये मुझसे मुतवज्जे हो, इधर उधर घूम रहा है ना, जा नमाज पे बैठे, हाथ उठाए, मुझसे गुफ्तगू करे, मुझसे बात करे, कहे ए अल्लाह मुझे किसी का मोहताज ना करना, ए अल्लाह मेरा कर्ज खत्म हो जाए, ए अल्लाह मेरी बच्ची का रिश्ता हो जाए, ए अल्लाह मेरा बच्चे इम्तिहान में पास हो जाए, ए अल्लाह मुझे नया घर मिल जाए, ए अल्लाह मेरी माली मुश्किल दूर हो जाए। रब चाहता है कि मेरा बंदा सारी तवज्जो बाकी कामों से खत्म करके मुझसे हम कलाम। कितनी बड़ी सआदत, यानी हम, ये तो हमें चाहना चाहिए, वहां रब इस चीज को पसंद फरमाता है कि उसका बंदा उससे गिड़गिड़ाकर दुआएं मांगे। और जरा फजीलत देखिए कि मक्खी के सर का साइज कितना होता है, इतना सा। तो रिवायतों में आता है कि अगर अल्लाह के खौफ से कि अल्लाह मुझे जन्नत अता करना, ए अल्लाह मुझे कब्र का अजाब ना देना, ए अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ कर देना, ए अल्लाह मुझे दोजख की आग में ना डालना, ये कहते कहते अगर आंख से इतना आंसू निकल आया जो मक्खी के सर के बराबर है, तो रिवायतों में आता है कि उस शख्स पर जहन्नम की आग हराम हो जाती है, वो सीधा जन्नत में जाएगा। क्यों? उसने अल्लाह के खौफ से रोते हुए इतना सा आंसू बहाया जो मक्खी के सर के बराबर है। और बाद रिवायतों में आता है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने थोड़ा सा पानी लाया गया और कहा गया कि ये पूरी जहन्नम की आग को बुझा देगी। मफहूम बयान कर रहा हूं आसान अल्फाज में, कि ये पानी जो है छोटा सा थोड़ा सा ये पूरी जहन्नम की आग को जो है वो बुझा देगी। पूछा ये क्या है? कहा ये आपकी उम्मत के लोगों के वो आंसू हैं जो वो खौफ खुदा में दुआ करते हुए बहा लेते थे। कितनी ताकत है मेरे आपके आंसुओं में, सआदत नहीं है ये, अवार्ड नहीं है हमारे लिए, हमारे ऊपर मान नहीं है सरकार को, हमारे ऊपर मान नहीं है रब को कि ये मेरे बंदे हैं। कहा सारे गुनाह करते हो ना, मायूस नहीं होना, मुझसे दुआ करो, मैं बैठा हूं ना, आंसू तो बहाओ, मुझसे बात तो करो, मुझसे मांगो तो सही, मैं आपको जो है वो निजात अता करूंगा। लेकिन हम नहीं मांगते, हम नहीं रोते, हम नहीं बात करते रब से, हम दुनियावी मामलात में बहुत ज्यादा मसरूफ हैं। और यकीनन आजकल तो ऐसा है कि बंदा मसरूफ ना भी होना चाहे तो अतराफ के हालात और मामलात उसे मजबूर करते हैं कि मसरूफ हो जाओ। तो कोशिश करें कि दुआ करें, दुआ करते रहें, दुआ की आदत डालें। नन्ने नन्ने बच्चे घर में हो उनको भी सिखाएं, वो अपने नन्ने नन्ने हाथ उठाकर दुआ करें, कबूल होती है दुआ। ये हो ही नहीं सकता कि आपकी की हुई दुआ जाया हो जाए, मेरी की हुई दुआ जाया हो जाए। इस वक्त नहीं होगी, महीने बाद होगी, महीने बाद नहीं होगी साल बाद होगी, साल बाद नहीं होगी 5 साल बाद होगी, 10 साल बाद होगी। इस दुनिया में नहीं हुई तो इसका फायदा कब्र में होगा, हशर में होगा, फायदा जरूर होगा। ये रब का कंप्यूटर है, इसमें एरर नहीं आता, इसमें वायरस नहीं आता, ये स्टक नहीं हो जाता, ये हैंग नहीं होता, इसमें हर चीज जमा हो रही है उसके डेटा में। हमारी नेकियां भी जमा हो रही हैं और हमारे गुनाह भी जमा हो रहे हैं। तो गुनाहों को धोने के लिए और परेशानियों से बचने के लिए दुआ करनी चाहिए, लेकिन दुआ करने के लिए ये जरूरी है कि यकीन हो। इस यकीन के साथ मैं दुआ करूं कि ये दुआ कबूल जरूर होगी। ये नहीं दुआ करना रस्मी के भाई कर लेते हैं, वो ही तो नहीं अब तक कबूल, पता नहीं, फिर भी नहीं। मैंने कहा ना दुआ के अल्फाज जाया नहीं होते, तो इस यकीन के साथ दुआ करें। और बार बार कहता हूं ये जो इस वक्त के मुश्किल तरीन हालात से हम गुजर रहे हैं ना, आप देखें ये हालात
आगे आ आके हमें रमजान तक ले ही आए। तो रमजान आ गया, अब इस वायरस ने थोड़ी रहना है, न इस सूरत हाल ने रहना है, लेकिन शर्त क्या है? इसने नहीं रहना रमजान की वजह से, शर्त यह है कि पूरे महीने में पूरी दुनिया के मुसलमान यक जबान होकर अपने रब से और रब के महबूब के साथ हम कलाम होकर अपने गुनाहों पर शर्मिंदगी का इजहार करें। रोजा रसूल भी खुल जाएगा, खाना काबा भी खुल जाएगा, मस्जिदें मजारात भी खुल जाएंगे और बाजार भी खुल जाएंगे, घरों में दोबारा रौनकें लौट आएंगी। शर्त यह है कि वो काम करना है जिसका हुक्म दिया गया है। चलते हैं ब्रेक की जाने, ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो सेगमेंट होगा आओ बात करें। सवाल आज हमने आपके सामने जो रखा है बात करने के लिए, वो है बाजारों का हाल, बाजारों की सूरत हाल, बाजारों की रौनक, इस पर गुफ्तगू करेंगे मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बराह रास्त, और हम पेश कर रहे हैं आपको रमजान मुबारक की खसूसी नशरियात इफ्तार के बाबरकत लम्हात में, और नाम है जिसका बरकते रमजान। चलते हैं उस सेगमेंट की जाने जिसमें हम आपसे बात करते हैं, आप हमसे बात करते हैं, एक खास मौजू होता है और चाहते हैं कि आप टेलीफोन लाइन्स को यूज करें, हमें कॉल करें, अपने ख्याल का इजहार फरमाएं ताकि पता चले कि असल सूरत हाल क्या है। और सेगमेंट का नाम है आओ बात करें। आओ बात करें में आज हमारा मौजू है बाजारों की रौनक, यानी मार्केट्स की जो इस वक्त सूरत हाल है वो क्या है, पिछले साल क्या थी, क्या मसाइल इस साल आ रहे हैं और क्या हो सकता है मुमकिना तौर पर, क्या कंडीशंस हैं उन लोगों की जिनकी मार्केट्स बंद हैं, कारोबार बंद हैं, और क्या होगा हमारी ईद की तैयारियों का, तो इस पर जरा सी गुफ्तगू करेंगे। आप चाहें तो हमें कॉल कर सकते हैं, नंबर्स आपकी स्क्रीन पर हैं, बात कीजिए, अपने ख्यालात का इजहार कीजिए, अपने व्यूज शेयर कीजिए, अपने तजर्बात एक्सपेरिमेंट्स शेयर कीजिए, अपनी सोच शेयर कीजिए, बताइए कि इसमें क्या हो सकता है। मेरा अपना ये ख्याल है कि जाती ख्याल है मेरा कि जो कन्फ्यूजन हमारे यहाँ क्रिएट हो गई डेढ़ दो महीने पहले, लॉकडाउन करना है कि नहीं करना, करना है तो कितना करना है और नहीं करना तो फिर किस हद तक नहीं करना, हम ऐसी कोई क्लियर पॉलिसी नहीं अपना सके। सबसे पहले हमारे कराची और सिंध की स्कूलें बंद हुई, फिर कराची और सिंध के की मार्केट्स बंद होना शुरू हुई, फिर कराची और सिंध में लॉकडाउन की एक आवाज आना शुरू हुई, फिर कराची और सिंध में जो है वो हॉस्पिटल्स में कुछ तैयारियां शुरू हुई, फिर सबको पता चला कि ये तो इस तरह की चीजें हैं, फिर बाहर से जो रिपोर्ट आना शुरू हुई कि अब ये चाइना से निकलकर वायरस दूसरे मुल्कों में चला गया है, तो फिर ये खबर आहिस्ता आहिस्ता पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान के तमाम जो भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं उनको ये सीरियस लेना पड़ा, और फिर वहां पर भी कमोबेश यही सूरत हाल रही जो अभी भी है। लेकिन एक कन्फ्यूजन ये है कि एक सोच ये है कि अगर हम ज्यादा लंबा लॉकडाउन रखेंगे तो गरीब लोग ताजिर लोग परेशान हो जाएंगे, बात गलत नहीं है। एक जो है वो सोच ये है कि अगर लॉकडाउन नहीं करेंगे एक मर्तबा जो है वो बिल्कुल स्ट्रिक्ट 20-25 दिन का लॉकडाउन नहीं करेंगे तो पता नहीं चलेगा कि हमारे यहाँ कितने इफेक्टेड लोग हैं, तो या तो पहले इफेक्टेड लोग मिल जाए फिर लॉकडाउन को लूज किया जाए, या इफेक्टेड वगैरह की बातें छोड़ो, पहले गरीबों का ताजरों का ख्याल रख के खोल दो, जो होना होगा वो हो जाएगा। अब ये एक ऐसी कंफ्यूजन थी कि इस पर बयानात भी आए, चूंकि हमारे यहाँ हर चीज में हम सियासत कर लेते हैं बड़ी आसानी से, हमारा भी जिगर है बहुत बड़ा कि हम किसी मामले को नहीं छोड़ते सियासत करते हुए, तो इस पर भी हो गई और ये कन्फ्यूजन की जो है वो फजा बन गई है। अब इसमें जो सफर कर रहा है, जो मुश्किल में है वो है ताजर। इस वक्त सूरत हाल ये है कि लोग जो है वो मार्केट्स को बंद रखे हुए अपने घरों पर हैं और बहुत सख्त परेशान हैं कि उनकी दुकान का अंदर से हाल क्या हुआ होगा। हमारे आपको पता है मार्केट्स का क्या हाल होता है, मार्केट्स के सेवरेज के सिस्टम का क्या हाल होता है,
चूहे बिल्लियां मुख्तलिफ किस्म के जानवर जा के सामान को इस तरह खराब करते हैं। अब उससे पूछे जिसका सामान अंदर पड़ा हुआ है, जिसका माल अंदर पड़ा हुआ है, कि उसकी क्या इस वक्त सिचुएशन होगी, उसके दिल में क्या बात आ रही होगी, उसके सामान का क्या होगा, ये तो वही जानता है। इसके अलावा उसके अहले खाना जो इस वक्त राशन के लिए, खाने के लिए, रोजमर्रा जिंदगी की जो जरूरियात है उसके लिए परेशान है, वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। फिर उसके मुतालकीन यानी उस पर उसके साथ काम करने वाले लोग, उसके साथ दिहाड़ी पर काम करने वाले लोग, मजदूर, उसके इसके साथ उसके पास जॉब करने वाले जो नौकर हैं या स्टाफ है, वो कितनी परेशानी में होगा। तो ये पूरा साइकिल है जो परेशान है। और सबसे ज्यादा ये कि इन सब बातों के बाद भी चूंकि घूमना फिरना और लॉकडाउन की जितनी पाबंदी हम करते हैं वो हमारे सामने है, तो फिर जान का भी नहीं पता कि कौन पॉजिटिव है कौन नेगेटिव है। एक कॉलर हमारे साथ है, अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम जी। कौन बात कर रही है, कहाँ से बात कर रही है? मैं मिसेस शाह बात कर रही हूँ जी, फरमाइए। मैं आपने व्यूज पूछे थे तो मैंने कहा मैं आपको बताऊँ जी, बिल्कुल बताइए। मतलब लोगों को चाहिए कि घर से ही कुछ निकाल के कपड़े या जो भी हैं चीजें जी वो करें, क्योंकि देखें जिंदगी से आगे तो कोई चीज नहीं है ना, फिर मौके आते रहेंगे और बंदा अपना गुजारा सा चलाता है। थोड़ा बहुत अगर कोई जरूरत हो एक आधी चीज, वो एक बंदा जाके तरीके के साथ उसको लेके आए, सही, और बाकी अपना गुजारा। मेरे तो ख्याल में ये है कि गुजारा चलाएं, जिंदगी से आगे कोई चीज नहीं है, ये चीज सामने रखें ना। सही। अच्छा अच्छा मैडम, ये बताएं कि जो बात आप फरमा रही हैं 100% वो बात बिल्कुल दुरुस्त है और यही कहा जा रहा है, यही समझाया जा रहा है। आपको क्या लगता है कि लॉकडाउन को तोड़कर घर से एहतियात को तोड़कर निकलना? मेरा जो है ख्याल है वो मैं पहुंचाना चाह रही थी आप सबको कि ये लॉकडाउन जो है ना, मेरा जो अंदाजा है कि 15 दिन के लिए बिल्कुल सब कुछ बंद कर दें, हाँ, ताकि केसेस का पता चल जाए। पट्टी चलाएं दो दिन पहले पट्टी चलाएं कि हमने इस तारीख से हमने लॉकडाउन करना है, आप अपना सामान वगैरह सारा जो है डाल लें खाने पीने का, तो 15 दिन के लिए पक्का बंद हो जाए, हॉस्पिटल वगैरह सिर्फ खोलें, बाकी और देखें बिल्कुल बीमारी दूर हो जाएगी, लेकिन लॉकडाउन करें ना, लोगों को कौन ये सब कुछ बताएगा, वो तो अच्छा ही नहीं। अच्छा ठीक है मैडम, ये बताएं कि आपके ख्याल से घर से निकलने की जल्दी खातून को ज्यादा होती है या मर्द को ज्यादा होती है? दोनों को ही है, दोनों को ही है। उसको अपने कोई दोस्तों से वो किसी काम से जाना होता है, लेडीज को ये होता है जाएं ये ले लें वो ले लें, इससे मिल लूं उससे मिल लूं। आप कौन से शहर से बात कर रही हैं? मैं रावलपिंडी से बात कर रही हूं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने रावलपिंडी से कॉल की, रावलपिंडी वालों को हमारा सलाम। सारी बातें बिल्कुल परफेक्ट आपने की। अच्छा मैं ये कह रहा था कि अब सिचुएशन ये हो गई कि बहुत से लोग जो है ना वो पेट भरे हुए हैं, यानी उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको ये प्रॉब्लम है कि यार ईद के दिन इस दफा नए कपड़े नहीं पहन सकेंगे, उनको खाने पीने की कोई टेंशन नहीं, कारोबार बंद है, वो कहते हैं समझ ले 2-3 महीने की हम छुट्टियां गुजार रहे हैं, उनको तो ये रिलैक्सेशन है, लेकिन ऐसे लोग कितने हैं? ज्यादातर लोगों को ये मसला है कि ईद की तैयारी वगैरह छोड़ो, पहले खाने पीने का बंदोबस्त होना चाहिए, हमारा ये महीना अच्छे तरीके से गुजर जाए। अच्छा कुछ इसमें ये भी सिचुएशन है कि कुछ बाजार खुल गए और कुछ छुप के खुल जाते हैं, कुछ ऑनलाइन का रास्ता बन गया, तो उसमें भी ईद की तैयारी का रास्ता निकाल लेते हैं, लेकिन सोचें इस सूरत हाल में कौन सी ईद होगी? ईद तो खुशी का नाम है ना, तो क्या खुशी है इसमें आप बताएं। आज मैं अभी रास्ते में आ रहा था तो मैंने सुना कि पाकिस्तान में कल जो है वो मेरे ख्याल 12,400 के करीब केसेस थे, आज सिर्फ सिंध में 3-350 के करीब हो गए। तो अब इस सूरत हाल में ये अभी तो 29 दिन 28 दिन निकालने हैं और लोग माशाल्लाह घरों से निकल रहे हैं, रमजान मुबारक की रौनक है, तरावी भी पढ़ रहे हैं, नमाजें सब चीजें, तो अल्लाह खैर करे इसमें बाजारों की रौनकों का ख्याल कैसे करेंगे? पहले जान की फिक्र करनी है कि कहीं हम में से किसी को पॉजिटिव आ गया तो पूरे खानदान को आ सकता है, पूरी बिल्डिंग को आ सकता है, पूरे मोहल्ले को हो सकता है, जहां जहां हम जाते हैं उनको आ सकता है, इसकी पहले फिक्र करनी चाहिए या कारोबार की और ईद की खुशियों की? इस पर आप अपनी राय दें ताकि हम किसी नतीजे पे पहुंच सकें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, मलिक स्पीकिंग फ्रॉम जेहलम। माशाल्लाह, कोरोना के मुताबिक कुछ कहना जी। जी जी बात कीजिए मलिक साहब, बात कीजिए। अच्छा ब्रदर, आई थिंक बल्कि आपसे भी सुना, ये लॉकडाउन हर साहिब इलम से यही सुनने में आया कि लॉकडाउन बहुत जरूरी है, तो मेरा आपसे एक सवाल है कि ये अगर लॉकडाउन कर दिया जाए तो ये
दिल्ली ये स्टेट को कितने अरब रुपए की जरूरत हो सकती है, 10-20 अरब, 30 अरब मैक्सिमम जी। ओके, आई एम गोना गिव यू सॉल्यूशन। आबादी के लिहाज को देखा जाए 22 करोड़ की आबादी है पाकिस्तान जी, जी। तो इसमें जो दुकानदार हैं, शॉपकीपर हैं, इनकी तादाद करोड़ों में होगी, ठीक है। और अगर आप 1 करोड़ जो 1000 जो मार्जिन होता है शॉपकीपर का, उसको अगर प्लस करें, मल्टीपल करें, तो ये मोर देन 10 अरब से ऊपर जाती है बात। ये सिर्फ 1 करोड़ दुकानदार अगर उनकी आप कैलकुलेशन करें, ठीक हो गया। ओके, इसके अलावा देखे ना, ये जो प्याज है, आलू है, ये खेत से तो 5-10 रुपए किलो का मतलब इसकी कॉस्ट आती है। उसके बाद ये शॉप पे आके ये 50 रुपीज, मोर देन 50, इससे ऊपर जाती है इसकी, ठीक है, ठीक है। इसके दरमियान में जो होलसेलर रहते हैं, जो व्यापारी आते हैं, जो मतलब ये मंडियों के लोग हैं, अगर इस साफ मार्जिन को ऐसी कैलकुलेशन कर किए खरबों में जा सकती है वी डे, सही। ओके, इसके लिए जरूरी क्या है कि स्टेट ये सारा चार्ज संभाले और डोर टू डोर लोगों को सप्लाई कर, फूड की सप्लाई दे के ये सारा मार्जिन जो है कैप्चर किया जा सकता है। और मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये स्पेशली मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, आर्मी चीफ साहब, चीफ जस्टिस साहब और आप तमाम एंकर के लिए, आप तमाम मीडिया के लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इससे प्लीज कंसंट्रेशन करें थोड़ी सी, ठीक है, मे बी यू विल गेट सम सॉल्यूशन। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने जेहलम से कॉल की और बहुत ही फोकस आपने अपनी बात की, कैलकुलेशन बताकर के चीजों की तरसील का निजाम गवर्नमेंट अपने हाथ में ले ले, उसकी अकाउंटिंग आपने पूरी बताई, तो इनका मुमकिन तो ये सारी चीजें बाहर भी तरक्की याफ्ता ममालिक में भी यही हो रहा है, और इसी तरह से उन्होंने कैलकुलेट किया है कि कितनी जरूरत है खानदान को, वो देकर एक मुकम्मल लॉकडाउन करके फिगर्स मालूम कर लिए जाए कि हमारे यहाँ कितने लोग मुतासिर हो सकते हैं। तो आप भी इस पर अपनी मजीद राय दे सकते हैं, मैं भी कुछ बात कर रहा हूँ, गुफ्तगू जारी रहेगी, आओ बात करें का सेगमेंट जारी रहेगा, बाजारों की रौनकें, बाजारों की सूरत हाल, ये हमारा आज का मौजू है। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बराह रास्त इफ्तार के बाबरकत लम्हात में बरकते रमजान नशरियात के साथ, सेगमेंट हमारा जारी है आओ बात करें, और बात इस पर कर रहे हैं मार्केट्स की क्या सूरत हाल है, बाजारों की रौनकों या रौनकों का क्या हुआ, रौनकें कहां चली गई और क्या फीलिंग्स हैं इस वक्त ताजिरों की, इस पर जरा गुफ्तगू हो रही है। कॉल हमारे साथ है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं मिसिस फारीना काजी बात कर रही हूँ कराची से। जी मैडम फरमाइए। मुझे आप लोगों से एक बात करनी थी, और तमाम पाकिस्तान को ये कहना था कि प्लीज आइसोलेशन में रहें, ज्यादा मिलना जुलना ना रखें, वजीर आला या वजीर आजम को कोई जाती हमसे कोई ऐसा नहीं है जो हमें बार बार ताकीद करे हैं, हमारे मुल्क में बहुत जरूरत है इस वक्त कि हम लोग अलग थलग रहें। और देखें जहां तक ये मजबूर होके जो ये हुक्म दिया गया है कि जवान बच्चे जा सकते हैं मस्जिद में, तो क्या जवान बच्चे वापस आके हम माँ बाप से नहीं मिलेंगे, हमारे घर में नहीं रहेंगे क्या? अल्लाह खैर रखे, जिंदगी सेहत के साथ मस्जिदें भी आबाद रहेंगी। हम मजहब इस्लाम से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन इस्लाम में कहीं भी ये नहीं हुक्म है के बीमारी को फैलाओ या मुसीबतों को बढ़ाओ, ठीक है ना। अगर तो ये कहा गया है कि अपने घरों में मस्जिदें आबाद कर लो, तो अगर बाप बेटा है या चचा भतीजे हैं या दादा पोते हैं जो भी हैं, आपस में मिलकर मस्जिदें आबाद कर सकते हैं। कुछ अर्से की बात है, इंशाल्लाह ताला हमारी एहतियात से हमारी बीमारियां दूर हो जाएंगी अल्लाह ने चाहा। अच्छा अच्छा मैडम, ये बताएं कि एक आम आदमी की हैसियत से हम इसलिए कंफ्यूज हैं कि हमें टेलीविजन पे ये सुनने को मिलता है हमारे हुक्मरानों की जानिब से कि हर शख्स पर लाजिम है कि वो एहतियाती तौर पर अपने घर में रहे, खुदारा अपने घरों से ना निकले, लेकिन कल से हम लॉकडाउन में नरमी करने जा रहे हैं।
तो ये दोनों चीजें कैसे चल सकती हैं कि हमें ये कहा जाता है हुकूमत क्या करेगी, हुकूमत को मजबूर किया जा रहा है, हुकूमत को प्रेशराइज किया जा रहा है, हुकूमत को मजहब की आड़ लेके प्रेशराइज किया जा रहा है। नहीं, मैं मस्जिदों की बात तो नहीं कर रहा, मैं वैसे कह रहा हूँ कि मार्केट्स के बारे में भी हुकूमत कह रही है कि हम आप खुदा के लिए घरों से ना निकले, लेकिन कल हम फला बिजनेस खोल रहे हैं, कल हम फला ट्रांसपोर्ट खोल रहे हैं, कल हम फला खोल रहे, तो उसमें कौन सा तरीका बेहतर है? जानिब से मैं देखिए, मैं कोई हुकूमत की तरफ से नहीं हूँ, मैं एक आम शहरी हूँ और बहुत आम हालात में रहने वाली खातून हूँ, ठीक है। रिटायर्ड है मेरे हस्बैंड और मेरे बेटा भी अभी इतनी स्टेज में नहीं है कि बहुत कमा सके, लेकिन आप मेरी बात सुने कि अगर हुकूमत कह रही है तो इसमें भी एहतियात लाजिम है, हमारे लिए ही कह रही है, हम सभी रो पीट रहे हैं कि हम भूख से मरे हैं। दोनों चीजें कैसे होंगी, मैं ये सवाल करना चाहता हूं। इस तरीके से होंगी कि देखें, अभी ये जो अच्छी मार्केट्स हैं, अच्छे सेंटर्स हैं, उसमें ये बहुत फासले के साथ में, डिस्टेंस के साथ में लोगों को खड़ा किया जा रहा है, ठीक है, इसमें लोग भी राजी हैं और हुकूमत भी राजी है और हम सब राजी हैं, लेकिन इस तरीके से हम जाहिल कौम बिल्कुल बनते जा रहे हैं कि एक दूसरे को धक्के दे के हम लोग बाजार में जा रहे हैं या दुकानों पर खड़े हुए हैं, तो भाई आपकी अपनी सेहत खराब होगी। अगर आप लोग सही रहेंगे तो रमजान भी मनाएंगे, इबादत भी करेंगे, ईद भी मनाएंगे। ठीक है, मैं आपकी बात समझ गया, आप ये कहना चाह रहे हैं कि एहतियात हम करें, घरों में रहें, गैर जरूरी तौर पे ना निकलें, बाहर निकलें भी तो वो कारोबार जिनको एक सिस्टम दिया गया है कि वो फासले के साथ एहतियात के साथ खोलें और कतार लगाएं, फासला रखें। चार आदमी सवार हैं, एक बाइक पे चार आदमी सवार हैं, उसमें बीवी दो तीन बच्चे, हम बाजार लेके पहुंचे हुए, एक गाड़ी में छह आदमी सवार हैं, ये कोई एहतियात कहलाती है? सही। आप मुझे खुद बताइए कि ये इंसाफ है अपने साथ? आप अपने लिए मुसीबत खड़ी कर रहे हैं, किसी के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। भाई एक घर में पांच से छह अफराद है, अल्लाह ना करे उसमें किसी को कुछ हो जाता है तो इसका मतलब है पूरा घर की बीमारी में ना, कोई हॉस्पिटल आपको कबूल कर रहा है, कितने हॉस्पिटल कबूल करेंगे, कितने हैं हॉस्पिटल में जगह, कि पूरा पाकिस्तान अल्लाह ना करे जिसको भी तकलीफ होगी वो उधर ही हॉस्पिटल में जाएंगे, तो हॉस्पिटल में कौन एक्सेप्ट करेगा, हमें कहाँ लिटाएंगे, कहाँ बिठाएंगे, और फिर वहां जाके हमें कोई प्रॉब्लम होगी तो हम उसमें मीडिया पे आ जाएंगे कि जी हमें ये मसला हो रहा है, हमें कोई खाने को नहीं दे रहा। अरे कहाँ से आएगा, गरीब मुल्क है, इतनी मुसीबतों में ना खुद पढ़ो ना मुल्क को डालो, ना बहुत शुक्रिया मुसीबतों में। बहुत शुक्रिया मोहतरमा, आपने बहुत फोकस बात की, लेकिन आपने भी वही बात की कि एहतियाती तौर पे घरों में रहें, घरों से ना निकलें, घर से निकलेंगे तो आपको भी प्रॉब्लम होगी, आपके अहले खाना को भी होगी, घूमने फिरने के लिए, शॉपिंग करने के लिए बहुत दिन पड़े हैं, और अगर हुकूमत कहती है कि हम कुछ कारोबार खोलने जा रहे हैं तो वहां कतार लगी हुई है, वहां फासला है, वहां सैनिटाइजर है, वहां सिस्टम है, एहतियाती तदाबीर है, तो वहां पर खोलने में कोई मुजायका नहीं। जब उसमें कोई मुजायका नहीं तो इसी सिस्टम के तहत अगर मस्जिदें खुल रही हैं तो फिर क्या प्रॉब्लम है कि वहां पे भी फासला है, वहां पे भी सैनिटाइजर है, वहां पे भी एहतियाती तदाबीर है। मेरे ख्याल में अब तक किसी मस्जिद से ये कंप्लेन तो नहीं आई कि उसने एसओपी की खिलाफ वर्जी की है। हाँ, अगर वबा बहुत ज्यादा फैलती है तो फिर तो मस्जिदों के साथ साथ और बाकी चीजों पे के बारे में भी सोचने का कहा गया है, तो जो चीजें होंगी वो सारी चीजों सारी मार्केट के लिए होंगी और हर जगह के लिए होंगी। आपने जिस शद्दोमत के साथ एहतियात का तस्करा किया वो काबिले तहसीन और काबिले सताइश है, बहुत शुक्रिया आपने गुफ्तगू की। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि जो ताजर इस वक्त परेशान है वो शायद जज्बात में और अपनी परेशानी में ये नहीं देख या सोच पा रहे, और यकीनन ये एक फितरी अमल है कि वो नहीं सोच पा रहे कि जब ये मार्केटें दुकानें इनके कहने पर खुल जाएंगी तो इसके बाद इस बीमारी के फैलने का मामला किस शिद्दत से बढ़ जाएगा। वो इसलिए नहीं सोच पा रहे कि वो इस वक्त बहुत बड़ी माली मुश्किल का शिकार हैं। और पहले एक कॉलर ने जिस तरह कहा कि पहले इस माली मुश्किल का एक पूरा हल, एक कैलकुलेशन गवर्नमेंट को करना चाहिए, फिर 15 दिन का एक जबरदस्त किस्म का लॉकडाउन करना चाहिए, इसके बाद जब फिगर सामने आ जाए तो टेस्टिंग की कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए और आहिस्ता आहिस्ता फिर इस लॉकडाउन को खोलते हुए, टेस्टिंग करते हुए उन इलाकों को रिलीफ देना चाहिए, उन सेक्टर्स को, कि जहां पर सिस्टमेटिक तरीके से काम हो सकता है। तो ये सारी कॉल्स का जो है वो नतीजा मैंने आपके सामने बयान कर दिया। एक और कॉलर हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हेलो जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से? हेलो, देखिए मैं अब्दुलरजाक अवैसी टोबा टेक्सिंग से बोल रहा हूँ। जी फरमाइए। कोरोना पे चंद अशार कहने हैं, कोरोना को जो हम कहते हैं इससे लड़ेंगे उसकी मैं जरा तब्दील करना चाह रहा हूँ और एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जी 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 जी, कीजिए, बिल्कुल कीजिए। कोरोना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कोरोना ने हर सू तबाही मचाई कि ये जानलेवा मर्ज है वबाई। हाँ,
करोगे भला कैसे इससे लड़ाई, डरो इससे ये है अजाब इलाही। अल्लाह, हुए हैं मजालिम जो इंसानियत पर, जबाने हैं गुंग उनकी मजलूमियत पर। मजालिम जो मुस्लिम पे बनिए ने ढाए हैं, सब दम खुद इन पे अपने पर आए। हाँ। जो अपने को गर्दानते थे हुनरमंद, वो सब मिसले कश्मीर के हैं नजर बंद। अल्लाह, मसाजिद की रौनक है किस्सा माजी है, पाबंदी पांच से बड़े ना नमाजी। जो थे पासबां बेहिजाबी के ठहरे, हिजाबों में पोशीदा है इनके चेहरे। देखें आप, मना लो खुदा को मना लो खुदारा। अल्लाह अल्लाह, वजूद इसके चूंकि नहीं कोई चारा। ये नादीदा भेजा है दुश्मन को रोना, लड़ाई का ऐसे इरादा करो ना। अतिबा बताते हैं परहेज, जो भी अमल पैरा होना है इन पर जरूरी। बेशक, मेरी बात पर दोस्तों काम धर लो, के रूठे हुए रब को अब राजी कर लो। आमीन आमीन। बना लो खुदा को अब ऐसी कहो ना, तेरे अमरे कुन से ही जाए करो ना। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। ओवैसी साहब, आप ये तोबा टेक्सिन से बात कर रहे हैं? नहीं, यकूल लहू कुन फयकून, उसका बयान। आप तोबा टेक्सिन से बात कर रहे हैं? वहाँ क्या सूरत हाल है? लोग घबराए हुए हैं, मार्केटें खोल रहे हैं, लॉकडाउन की पाबंदी कर रहे हैं, एहतियात कर रहे हैं, नहीं कर रहे, या रोजगार की वजह से परेशान है, निकल पड़ते हैं? यार, ये देहाती सा इलाका है हमारा, यहाँ तो कोई ये प्रॉब्लम कम ही नजर आता है। लेकिन एक बार बात बहरहाल है कि लोगों ने अभी तक कोरोना की जो हकीकत उसको समझा नहीं। हाँ, कोरोना को जो हम ये समझे ना कि ये वजह है वो वजह, इससे लड़ोगे इससे मरेंगे इससे शिकस्त देंगे, ये बात दुरुस्त नहीं है। सही, असल में तो ये अज़ाबे इलाही है। अगर हमने खुदा को ना मनाया तो फिर हम इससे लड़ नहीं सकते, अज़ाबे इलाही से कैसे लड़ सकते हैं? नहीं नहीं, बिल्कुल सही फरमाया आप, बिल्कुल। तो हमें ये समझाने वाले बहुत कम है कि ये इससे जो है ना जी, वो हमें लड़ना नहीं है, अल्लाह को मनाना है। मतलब आप ये समझते हैं लोग आपके इलाके में भी और उमूमन पाकिस्तान में इसको संजीदा अभी भी नहीं ले रहे? नहीं ले रहे, नहीं ले रहे, नहीं ले रहे, मेरे जैसे भी कम है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आपने ओवैसी साहब अच्छा अपना लिखा हुआ कलाम भी सुनाया, अशार भी सुनाए, और उसमें अवेयरनेस भी दी और अपने ख्यालात का भी इजहार फरमाया। तो अब इस सेगमेंट के इख्तिताम की तरफ हम बढ़ते हैं, और कहने का मतलब यही है कि न जाने ये मामला कब तक चले। लगता ऐसा है हुकूमत या हुकूमतों की पॉलिसी ये नजर आती है कि हमें एहतियात और कारोबार साथ साथ चलाना पड़ेगा। ये एक रिस्क जरूर है, लेकिन शायद ये तय हो चुका है, जिनके पास इख्तियार या इख्तियारात हैं वो ये तय कर चुके हैं कि हमें कारोबार भी साथ साथ चलाना है और एहतियात भी साथ साथ चलानी है। गो के ये एक अजीब सी बात है, लेकिन शायद और कोई ऑप्शन कहीं पर भी डिस्कस नहीं हो रहा। इसी तरह से जो है इस निज़ाम को चलाने का प्लान है। मेरी गुजारिश, मेरी दरख्वास्त ये है कि ख़वातीन से बिलखसूस कि वो अपने घर के मर्दों को इस बार ईद की बड़ी और हमेशा की तरह ह्यूज तैयारी के लिए मजबूर ना करें, ज्यादा अखराजात ना करवाएं। देखें इस वक्त जो सूरत हाल है, जितना बड़ा आदमी है वो उतना ज्यादा परेशान है, जितना छोटा आदमी है वो कुछ कम परेशान है, कैपेसिटी वाइज मैं कह रहा हूँ। और जो मिडिल क्लास है वो भी अपने अपने दायरे के अंदर खुश नहीं है, इजी नहीं है, सेटिस्फाइड नहीं है, मुतमईन नहीं है, वो भी शदीद परेशान है। तो हर सतह पे परेशानी आया है, लिहाजा मजबूर ना करें। सादगी से भी ईद गुजारी जा सकती है। बच्चे बहुत जिद करते हैं, मनाना है उन्होंने उनको हमने, और अगर कुछ गुंजाइश है या कहीं कोई चीज खुली हुई है तो छोटे बच्चे जो हैं उनका अगर शौक पूरा करना चाहें तो कर दें। बड़े लोग इस मरतबा ईद के लिए ज्यादा अखराजात के लिए इसरार ना करें। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद, जब वापस लौटेंगे एहतियात लाजिम है सेगमेंट होगा, हकीम शाह नजीर हमारे साथ होंगे। देखते हैं आज वो किस बीमारी से बचने के लिए हमें एहतियात बताते हैं, मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बराह रास्त बरकत रमजान नशरियात के साथ। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हमारे साथ होते हैं हकीम शाह नजीर साहब, और उनसे गुफ्तगू करते हैं हम हकीम शाह नजीर साहब से कि किस तरह से मुख्तलिफ बीमारियों से बचाव के लिए
अगर हम एहतियात कर लें तो दवाओं से और डॉक्टर से, हॉस्पिटल से, हकीम से, इमरजेंसी वार्ड से, आईसीयू से बच सकते हैं। तो सेगमेंट का नाम है एहतियात लाजिम है। अस्सलाम वालेकुम हकीम शाह नजीर साहब, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। तबीयत ठीक है आपकी? माशाल्लाह। अच्छा, आज हम बात कर रहे हैं ज़ियाबेतिस पर। ये ज़ियाबेतिस है या डायबेटिक्स है, क्या है ये? दो लफ्ज हैं, अंग्रेजी उर्दू में थोड़ा थोड़ा फर्क है, असल प्रोनाउंसिएशन क्या है इसकी? इसकी प्रोनाउंसिएशन किताब हिकमत के अंदर जो है वो ज़ियाबेतिस है। ज़ियाबेतिस, ज़ियाबेतिस है, ठीक है। और इसे डायबिटिक इंग्लिश में कहा जाता है, डायबिटीज, डायबिटीज कहा जाता है। और हम आम लफ्जों में से शुगर कहते हैं, शुगर, हालांकि शुगर तो चीनी को कहते हैं, चीनी को कहते हैं, लेकिन अमराज शुगर, ठीक है। अच्छा, पहले तो ये बताइए, मेरी मालूमात में भी इजाफा होगा और देखने वालों की भी, ये जिस्म का कौन सा हिस्सा, कौन सा निजाम मुतासिर करता है तो हम कहते हैं कि इस बंदे को ज़ियाबेतिस हो गई है? क्योंकि ये रीजन ही बहुत से लोगों ने बताया, इसको शुगर है, अच्छा कोई मीठे वीठे का चक्कर होगा, नहीं। आप बताएं कि ये कौन सा अमल मुतासिर करके जिस्म में डिस्टरबेंस पैदा करती है तो आप कहते हैं इसको ज़ियाबेतिस? जी देखें, सबसे मेन चीज ये है कि शुगर का होना, पहले तो ये होती है कि विरासत देखी जाती है कि खानदानी शुगर तो नहीं इनको, वालदेन में शुगर तो नहीं इनको। अच्छा, दूसरी चीज, आजकल जो लाइफस्टाइल इतना चेंज हुआ है कि हम घर से बाहर कम, यानी एक्सरसाइज है नहीं, हमें कहीं पे भी जाना होता है, अगर आधा किलोमीटर भी जाना होता है या थोड़े से फासले पे भी जाना होता है, हम बाइक पे जा रहे होते हैं, फिर उसके बाद घर आके हम बेड पे बैठ जाते हैं, उसके बाद वहीं टीवी भी देख रहे हैं, बेड पे खाना खा रहे हैं, वहीं सो जाते हैं, तो उसमें ये है कि वेट गेन होना शुरू हो जाता है। तीसरी चीज ये कि स्ट्रेस लेवल जब हाई होता है इसकी वजह से भी शुगर होने के चांसेस होते हैं, और एक खानदानी होता है जिस तरह मैंने कहा, तो इसलिए सबसे जिनको भी खानदानी शुगर रहता हो, जैसे वालदेन में या ननियाल ददियाल में रहता हो, तो उनको चाहिए कि हर 6 महीने बाद अपना टेस्ट जरूर करवाया करें। और अगर आपको शुगर अनबैलेंस लग रहा है कि जी कभी बॉर्डर लाइन इसका ये है कि अगर आप शुगर फास्टिंग में करवाते हैं, 100 से अबव हो रहा है, 105-110 हो रहा है, तो आपको ये बॉर्डर लाइन है, ये इंडिकेटर हो रहा है आपको कि अब आपने एहतियात करना है। सही, आम तौर पे बाद लोग कहते हैं ना कि बहुत मीठा खा रहे होते हैं, तो मीठा खाएं आप, लेकिन जिनको शुगर नहीं है वो मीठा खा सकते हैं, उसमें कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन शुगर, मीठा खाने से शुगर नहीं होती है। अच्छा, ये लबलबा जब काम करना छोड़ देता है तब शुगर होती है। असल है वजह क्या है? लबलबा होता है, लबलबा इंसुलिन पैदा करता है बॉडी के अंदर, जब वो इंसुलिन जब डैमेज होता है तो उसके बाद आपकी बॉडी में शुगर होना शुरू हो जाती है। यानी कि हम जो गिजा खा रहे हैं जी, उसका कौन सा हिस्सा लबलबे में जाता है और इस बीमारी के आने के बाद वो नहीं जाता, ये क्या होता है? नहीं, लबलबा जो है आपको इंसुलिन प्रोवाइड करता है, प्रोवाइड करता है जो आप मीठा खाते हैं या कुछ भी खाते हैं, ये उसके असरात को खत्म कर देती है, खत्म कर देती है जी, ठीक है। तो ये चीज होती है, बाकी जिगर आपका जो है वो खून बना रहा होता है, इसके अलावा जो बाकी चीजें आपका मैदे का निजाम है वो आपको हजम करता है, कोई भी चीज खाते हैं तो जब जैसे ही हमारा मुंह चलता है तो मैदा समझता है कुछ आ रहा है, वो तेजाबियत छोड़ता है कि ताकि ये घुल जाए, ठीक है। बाज लोग बबल खा रहे होते हैं, मुंह चल रहा होता है, मैदा तेजाबियत छोड़ता जाता है, फिर एकदम मैदे में जलन शुरू हो जाती है जो कि अल्सर का सबब बन जाता है। अल्लाह, तो इसलिए बबल खाने वालों के लिए भी ये एहतियात लाजमी है। क्या बात है, क्या बात। अच्छा, अब ये बताएं, समझ में आ गया कि ज़ियाबेतिस क्या है, इसका कोई लेवल है? जैसे हम कहते हैं कि ये कैंसर पेशेंट है, ये टीबी पेशेंट है, इसको फलां बीमारी है, तो ये इस लेवल पे है, ए क्लास, बी क्लास, सी क्लास, इब्तिदाई दर्जा है, मीडियम दर्जा है, या बहुत संगीन स्टेज पे पहुंच गया है, इसमें ऐसी कोई चीज है? जी बिल्कुल, आपका अगर शुगर फास्टिंग में 100 से नीचे है और आपका जो रैंडम है वो 180 से नीचे है तो आपको शुगर नहीं है, नहीं है, ठीक है। अगर आपका फास्टिंग जो है वो 105 से भी ऊपर जा रहा है तो वो बॉर्डर लाइन है, अगर 125 यानी 125 से भी ज्यादा हो रहा है तो फिर कंफर्म शुगर की तरफ आप जा रहे हैं, फास्टिंग की बात कर रहा हूँ। और अगर आपका रैंडम जो है वो 200 से भी प्लस जा रहा है, ज्यादा जा रहा है, तो भी आपको कंफर्म शुगर की शिकायत हो रही है, तो उस सूरत में आपने एक टेस्ट आता है HbA1c, ठीक है, आप वो करवाएंगे तो उसमें आपको कन्फर्म हो जाएगा। अगर आपका शुगर जो है वो 6 पॉइंट से कम है तो आपको शुगर नहीं है, अगर 6.2 से ज्यादा हो रहा है या 6 पॉइंट को भी क्रॉस कर रहा है तो वो बॉर्डर लाइन कहलाती है, और जब 6.2 से प्लस हो जाता है, ज्यादा हो जाता है, तो फिर आपको मेडिकेशन की जरूरत रहती है। अव्वल तो जब कोशिश करें कि अगर आपको बॉर्डर लाइन पे शुगर है तो आप उसको डाइट से कंट्रोल करें, जैसे आप मीठा वगैरह ना खाएं, मीठी चाय ना पिएं, और शुगर वाली चीजें कम इस्तेमाल करें, पानी का टेक ज्यादा रखें, अगर आपको यूरिन आए फौरी जाके कर लिया करें,
तो ये एक एहतियात होती है। वॉक को जिंदगी का हिस्सा बना लें। वाह, अच्छा आप रैंडम किसे कहते हैं, फास्टिंग किसे कहते हैं? देखिए रैंडम खाना खाने के बाद, ठीक है, और फास्टिंग सुबह जैसे खाली पेट। अच्छा अभी हमने रोजा रखा हुआ है जी, हाँ इस वक्त बज गए 4 जी, हमने कमोबेश 4 बजे या 5 बजे हमने ऐसा 4:35-40 पे हमने रोजा बंद किया हुआ है, तकरीबन 12 घंटे 12 घंटे हो गए। अब 3 घंटे के बाद हमने रोजा इफ्तार करना है जी। हाँ इस वक्त अगर हम शुगर करवाएं तो हमारा कितना होना चाहिए कि हम कहें इससे ज्यादा तेज नहीं टेस्ट करवाएं? देखिए 100 से नीचे होना चाहिए इस वक्त। हाँ यानी अगर मैं अभी चेक करवाता हूँ और मुझे आप कहते हैं कि शब्बीर भाई आपका 90 है, इसका मतलब मैं सेफ, बिल्कुल डेंजर जोन में? बाज लोगों का 80 होता है, बाज लोगों का 90 होता है, 100 होता है, 95 होता है, तो ये नहीं है। डेंजर जोन में कब होगा? डेंजर जोन में आपका 125 से ज्यादा हो इस वक्त। और आजकल लोग जो है ना बिल्कुल एहतियात नहीं कर रहे होते हैं, हर चीज खा रहे होते हैं, शुगर उनकी 300 से भी ज्यादा हो रही होती है, तो फिर आखिर डॉक्टर मजबूर होकर आपको इंसुलिन के इंजेक्शन दे देते हैं कि अब आप मेडिकेशन नहीं है, क्योंकि ये टाइप 1 कहलाती है और टाइप 2 मेडिकेशन कहलाती है। और टाइप 1 में ये है कि फिर आपको इंसुलिन, क्योंकि बाद लोगों को पैदाइशी तौर पर शुगर होती है बच्चों को, तो बच्चों को जो 18 साल से कम उम्र के बच्चे होते हैं तो उनको इंसुलिन पे रखना होता है, क्योंकि वो हर चीज खा रहे होते हैं, वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे होते हैं, तो इसलिए उन्हें इंसुलिन दी जाती है। टेस्ट के अलावा हकीम साहब और कौन सी अलामतें, जैसे मैं घूम रहा हूँ, फिर रहा हूँ, काम कर रहा हूँ, प्रोग्राम कर रहा हूँ, बोल रहा हूँ, नहीं टेस्ट करवा रहा और हूँ मैं शुगर पेशेंट, तो मुझे क्या ऐसी फीलिंग्स आएंगी कि मुझे लगेगा कि मुझे शायद शुगर या डायबिटीज है, जो अलामतें बताई जा रही थी मैं टेस्ट करवा लूँ, वो अलार्म क्या है? अलामत ये होती है कि अलार्म लेजी महसूस करते हैं, सुस्ती काहली महसूस होती है, हाथ पांव सुन सुन से महसूस होते हैं, मुंह खुश्क हो रहा होता है, तो ये एक अलामत आ रही होती हैं। और यूरिन बाज़ औक़ात बहुत ज्यादा आना शुरू हो जाता है, कंट्रोल से ज्यादा आना शुरू हो जाता है, जैसे अगर एक दिन में आपको 3-4 बार यूरिन आता है तो उसमें आपको 10-12 बार आएगा यूरिन, रात को भी 6-5 मरतबा आएगा, दिन में भी आएगा, तो ये एक चीज होती है। लेकिन यूरिन का ज्यादा आना शुगर की वजह से भी हो सकता है, प्रोस्टेट ग्लैंड्स की वजह से भी होता है। अच्छा। ये गुदगुदे होते हैं मसाने में, जब वो बढ़ जाते हैं तो फिर यूरिन कंट्रोल नहीं होता। जैसे यूरिन का इंडिकेशन होगा तो बाज लोगों का तो निकल जाता है, बाज लोगों का वॉशरूम पहुंचते पहुंचते निकल जाता है। हाँ तेज तो, अच्छा अब ये बताएं कि पेशेंट्स की तादाद इसकी बढ़ रही है इस वक्त बढ़ रही पाकिस्तान में, जिससे पूछते हैं तो वो या तो वो इंजेक्शन साथ रखते हैं, दावतों में भी हम देखते हैं, और टेस्ट जो है वो कहते हैं मैं कराता हूँ, मेरी इतनी आपस में बात कर रहे होते हैं डायबिटीज के पेशेंट्स बेचारे कि मेरी 120 आ गई, आज 140 आ गई, या 300 आ गए, 200 आ गए, तो हमें तो समझ में नहीं आता इतना, अब आपसे समझ रहे हैं तो पता चला है कि क्या है। इसको रोका कैसे जाए, इतनी तेजी से जो आबादी इस तरफ जा रही है उसके लिए क्या एहतियात लाजिम है? देखें इसमें एहतियात अफसोस से बेहतर है शबीर भाई, इसमें एक चीज याद रखिएगा कि जब किसी को भी शुगर हो उसने एहतियात करनी है, इसका इलाज नहीं है, इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। आप कंट्रोल इस तरह कर सकते हैं कि अपनी सेहत का ख्याल रखना, आपने वॉक अपनी जिंदगी का मामूल बना लें, आधे घंटे की वॉक करें ताकि आपको पसीना आए, आपको एकदम एक्टिव रहें आप। दूसरी चीज आपने एक फल, यानी जैसा आम जिंदगी गुजार रहे हैं ना लोग, इसी तरह गुजारना है आपने। आपने कोई इसको पैनिक नहीं करना, अपने ऊपर हैवी नहीं करना है कि मुझे शुगर हो गया, आए में क्या हो गया मुझे, ऐसा कुछ भी नहीं है। हजारों लाखों लोगों को शुगर है इस वक्त, तो आपने सिर्फ अपना ख्याल रखना है। एक फल खा सकते हैं आप, अच्छा कोई सा भी एक फल रोजाना खाएं आप, ठीक है। ये नहीं है कि सारे फल एक एक खाएं, ऐसा नहीं है। आज आपने 1-2 केले खा लिए, अगले दिन आपने 1 अमरूद खा लिया, उसके अगले दिन आपने 1 किन्नू खा लिया, उसके अगले दिन कुछ और खा लिया। अभी आप मैंगो का सीजन आ रहा है, आप आम खा सकते हैं, आप 1 आम खा सकते हैं आप, लेकिन उसके बाद आपने जितना आम खाया उतने जामुन खा लें, क्योंकि वो भी उसी सीजन में आता है। हाँ, तो इससे क्या होगा? उससे ये कि बैलेंस हो जाएगा आपका शुगर। अच्छा, अच्छा। जामुन जो है बहुत ज्यादा बेहतर है। शुगर आपकी जितनी भी हो, आप अपने डॉक्टर का मशवरा हमेशा जारी रखिएगा, पड़ोसियों से मशवरा ना कीजिएगा। हाँ। सिर्फ अपने मौलिज से मशवरा कीजिएगा, मशवरा मरवा देता बेटे। तो इसमें एक 3 चीजें मैं बता रहा हूँ, आप इसे इस्तेमाल कीजिए। इसमें ये कि आपकी शुगर भी कंट्रोल होगी, आपका हाथ पांव सुन होना भी खत्म होगा, हाथ पांव का जलना भी खत्म होगा, आप एक्टिव भी हो जाएंगे, आप दौड़ेंगे इंशाल्लाह ताला। इसमें आपने लेना जामुन की गुठली 100 ग्राम लेना है, गुड़ मार बूटी 100 ग्राम लेना है, चंदन के पत्ते 100 ग्राम लेने, इनको मिलाकर पाउडर बनाएं, 1 चम्मच खाने वाला सुबह नाश्ते से पहले, 1 चम्मच खाने वाला रात खाने से पहले, पानी के साथ कंटिन्यू 2-3 महीने इस्तेमाल करें, खत्म हो जाए और बना लीजिएगा, लेकिन अपने डॉक्टर की दवा जारी रखनी है 1 घंटे के वक्फे से। इंशाल्लाह इसी प्रोग्राम में शबीर भाई की कॉल आएगी कि आपको कितना अच्छा फायदा होगा। क्या बात है माशाल्लाह। अच्छा अब ये बताएं कि हर बीमारी के लिए मुख्तलिफ चीजें चल रही होती हैं कि फला बीमारी का इलाज फला जगह बेहतर होता है, कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिसका इलाज होम्योपैथिक में कहा जाता है कि बेहतर है, कुछ का इलाज कहा जाता है कि इसका इलाज जो है ना वो हकीम ही अच्छा करेगा, कुछ के बारे में कहा जाता है सर्जन, कुछ के बारे में डॉक्टर, कुछ के बारे में सर्जरी, फला मुख्तलिफ चीजें।
आप क्या समझते हैं, डायबिटीज का इलाज हुकमा के पास ज्यादा अच्छा है, होम्योपैथिक तरीका इलाज करने वालों के पास ज्यादा बेहतर है, डॉक्टर्स के पास ज्यादा बेहतर है, या ये एहतियात से ही या कुछ खुराकों से या जो चीजें आप बता रहे हैं इससे भी ये बेहतर हो सकता है, कंट्रोल हो सकता है, आने की या जाने की कहीं जरूरत नहीं? नहीं, बिल्कुल आपकी बात बहुत अच्छी बात है ये कि शबीर भाई, सबसे पहले तो एहतियात है, जिस तरह आपने कहा कि आप अपना डाइट का पूरा ख्याल रखें, खाना वक्त पे खाएं और वो चीजें अवॉइड करें जिनके अंदर शुगर पाई जाती है, वो चीजें अवॉइड करें। दूसरी चीज ये है कि अपने मॉलेज का मशवरा रखें, मॉलेज वो है, चाहे वो होम्योपैथिक डॉक्टर हो, चाहे एलोपैथिक डॉक्टर हो, चाहे हुक्मा हो आपके, कोई भी हो, आप उसके मशवरे पे पूरा अमल करें तो इंशाल्लाह ताला आपको किसी भी चीज की जरूरत इतनी नहीं पड़ेगी। सिर्फ आप अपनी मेडिकेशन जारी रखिएगा, बार बार जो जारी बात है, हम जैसे हुक्मा होते हैं, हम लोग इतने टेस्ट नहीं करवाते, सही, टेस्ट पे टेस्ट नहीं करवाते। अच्छा, हमारा सिम्टोमेटिक इलाज होता है, हिस्ट्री पे होता है। अच्छा, ठीक है, लेकिन इस डायबिटीज में हम भी टेस्ट करवाते हैं। क्या आप अपना अभी टेस्ट करवाएं, एक हफ्ते के बाद दोबारा करवाएं, तो इंशाल्लाह। अच्छा, क्योंकि जैसे ही आपका शुगर बैलेंस होना शुरू हो जाएगा, आप एक्टिव होना शुरू हो जाएंगे, सही, आपका हाथ पांव का बाजू का ऐसा होता है कि चलते चलते चप्पल निकल जाती है, पता नहीं चलता। अच्छा, शुगर के पेशेंट। हम मजीद इस पे बात करते हैं, मुख्तसर सा वक्फा लेंगे, लेकिन मैं ये पूछना चाहूंगा, घरों में भी लोगों ने टेस्टिंग के लिए कोई चीजें रखी हुई है? जी जी, वो भी कारण? बिल्कुल कारण है, परफेक्ट है ना। ठीक है, चलते हैं ब्रेक की जाने, वापस लौटेंगे। हकीम साहब हमारे साथ ही है, डायबिटीज के हवाले से गुफ्तगू हो रही है, कारामत गुफ्तगु हो रही है, एहतियात लाजिम है सेगमेंट है, और नेक्स्ट यानी ब्रेक के बाद जब हम गुफ्तगु करेंगे तो उसमें पूछेंगे कि क्या क्या एहतियात लाजिम है, मुख्तसर से वफे के बाद। खुश आमदीद, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है बरकत रमजान नशरियात के साथ, जो आप देख रहे हैं इफ्तार के बाबरकत लम्हात में न्यूज वन से। बराह रास्त एहतियात लाजिम है हमारा सेगमेंट है, हकीम शाह नजीर हमारे साथ हैं, डायबिटीज पे आज गुफ्तगू हो रही है। अच्छा हकीम साहब, ये बताएं अब एहतियात क्या क्या लाजिम है मुझे, मैं आपके पास आया, आपने मुझे क्या मशवरा देना है कि अगर आपको अब तक डायबिटीज नहीं है तो अल्लाह करे कि ऐसा हो कि ये कभी भी ना हो आपको, तो आप ये करें एहतियात, वो क्या होंगे? देखिए, इसमें ये है कि आप एक तो बैलेंस डाइट करें, दूसरी चीज ये है कि आप वॉक करें, वॉक करें आप। इसका इलाज क्यों होगा? बहुत अच्छा इसका सब चीजों का इलाज है। देखें, आपने अक्सर देखा होगा लोग सुस्त कायल रहते हैं, सुस्त कायल यानी इतनी सुस्ती होती है कि अपने मैमनी लोग बोलते हैं निमरो है, निम्रो है। ठीक है, तो ये जो सुस्ती काहली है ना, इसको आप दूर करें, आप निकलें बाहर, आप वॉक करें, आप जैसे पार्क्स वगैरह हैं, या अभी तो लॉकडाउन चल रहा है आप बाहर नहीं निकल सकते, आप घर की छत पे चले जाएं, घर के अंदर इतनी जगह रखें कि आपका एक मिनट में 62 कदम हो, आधे घंटे की वॉक करें, उससे एक ये फायदा होगा आपका वेट गेन नहीं होगा, दूसरी चीज आपकी फिटनेस बरकरार रहेगी आपकी। और जिनको देखो शुगर नहीं है तो वो यही एहतियात करें, क्या अपना ख्याल रखें, ज्यादा जो है अपने आप को सुस्ती काहली में ना, कोई भी प्रॉब्लम हो जाए अपने मौलिक से मशवरा कर लें, यही एक इसकी राय है। बाकी जिनको विरासत से शुगर चल रही है वो हर 6 महीने में अपना टेस्ट करवाएं। एक चीज याद रखिएगा, जब डायबिटीज हो जाती है, जब शुगर हो जाती है, तो उसमें आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत भी रहती है। अच्छा, ये क्या होती है? इसकी वजह से आपको भूलने की शिकायत हो जाती है, आपको जनरल वीकनेस हो जाती है, हर किस्म की वीकनेस महसूस होने शुरू हो जाती है, तो ये भी एक रीजंस होते हैं शुगर के वजह से जो हो जाती हैं। तो अपने दवाओं को अपने मॉलेज के मशवरे से आप उनको उसमें जो चेंजिंग जो करनी होती है ना, वो आपका मॉलेज करेगा, आप खुद से ना किया करें कि जी मेरी शुगर अब इतनी है तो मैं अब इस तरह करता हूँ, वो भी छोड़ देता हूँ, ये भी छोड़ देता हूँ दवा, ऐसा काम ना कीजिएगा, ये खतरनाक हो जाता है। क्योंकि एकदम शुगर आपकी बढ़ने जब शुरू हो गई, तो फिर जब अप एंड डाउन होगा शुगर आपका, तो आपके किडनीज पे असर आएगा, इसमें आपका यूरिक एसिड, यूरिया और क्रिएटिनिन, ये तीनों बढ़ने शुरू हो जाएंगे, और एक दिन आता है फिर पेशेंट जो है वो डायलिसिस पे चला जाता है। अल्लाह, तो इसलिए आप एहतियात करें। हमने ये भी सुना है हकीम साहब के ये एक ऐसी बीमारी है जो जिस्म में पहले से मौजूद बीमारियों को बढ़ावा दे देती है, मिसाल के तौर पर जख्म है कोई तो वो ज्यादा खराब हो जाता है, अगर आपको हार्ट का कोई मसला है, दिल का, वो ज्यादा पेचीदा हो जाता है, आपको कोई और प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर या कोई और बीमारी है,
तो जब डायबिटीज आपको होती है तो वो उस बीमारी में बिगाड़ पैदा करती है, ऐसा है या ये सिस्टम? ये बिल्कुल बॉडी को जो आपकी कुव्वत मुदाफियत है ये इसको कम कर देती है, तो इसकी वजह से आपके ऊपर दूसरी बीमारियां ज्यादा अटैक कर रही होती हैं। अच्छा। आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी वो थोड़ा सा टाइम लेके जाएगी, बाकी लोग तो बहुत जल्दी क्योर हो जाते हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और जब जख्म बन जाता है तो उसकी ड्रेसिंग बिल्कुल लाजमी करें और अपने मौलिज से जरूर उसे दिखाते रहा करें ताकि वो गैंग्रीन की सूरत इख्तियार ना कर ले, वरना वो काटना पड़ जाए। ठीक है। अच्छा, अभी जैसे आपने कहा कि ये बदन में कुव्वत मुदाफियत को भी कमजोर कर दिया, डायबिटीज हो गई तब आपका दिफाई निजाम जो है ना वो डिस्टर्ब हो गया, तो फिर अभी जैसे कोरोना वाला मसला चल रहा है, क्या ये डायबिटीज के मरीजों के लिए ज्यादा खतरा है? बहुत ज्यादा डायबिटीज के मरीज, कैंसर के मरीज, किडनीज के मरीज, चेस्ट के मरीज, नमोनिया के मरीज, इन सब के लिए ये बहुत ज्यादा डेंजरस है। तो इसलिए ऐसे पेशेंट बहुत ज्यादा कोशिश करें कि बाहर ना निकलें, अपने घर में ही एक्टिविटीज रखें। तो ये पेशेंट्स बहुत ज्यादा बेहतर रहेगा। और जिन लोगों को भी जैसे शुगर की वजह से हर किस्म की कमजोरी फील हो गई है, ठीक है, तो उसको दूर करने के लिए आप तीन जड़ी बूटियां लीजिएगा, सफेद मूसली, सालब मिश्री, जड़ कोंच। सफेद मूसली, सालब मिश्री और जड़ कोंच, इनको मिलाकर पाउडर बनाएं और एक चाय वाली चम्मच सुबह नाश्ते के बाद, एक चाय वाली चम्मच रात खाने के बाद, एक कप दूध या पानी से लें। इंशाल्लाह आप जो जितनी भी सुस्ती काहली है ये भी दूर हो जाएगी और हर किस्म की ताकत भी वापस आ जाएगी और एक्टिव भी हो जाएंगे। माशाल्लाह। और हकीम शाह नजीब बहुत ही प्यारे, बहुत ही अच्छे अखलाक के, समझदार, और कोशिश करते हैं कि मरीज जब इनके पास आए तो मुतमईन होके जाए। एक अच्छे वेल नोन हकीम है, आप इनसे राबता करना चाहें तो कर सकते हैं। इनकी मालूमात इस वक्त स्क्रीन पर आपके सामने शेयर की जा रही हैं और इनके क्लिनिक जाएं, इनके साथ गुफ्तगू करें, इंशाल्लाह आप मुतमईन होंगे। आखिरी बात ये करूंगा, बहुत ऊपर स्टेज का, बहुत खराब केस डायबिटीज का अगर आपके पास आ जाए और बिल्कुल बहुत ही आखिरी स्टेज पर वो केस है, क्या करते हैं आप? सबसे पहले उसको क्या मशवरा देते हैं? सबसे पहले मैं उसे यही मशवरा देता हूं कि पहले अपनी शुगर को कंट्रोल करें। अगर वो इंसुलिन है तो मैं उसे वापस उसे डायबिटिक डॉक्टर के पास रेफर करता हूं। अच्छा। कि आया इंसुलिन को इसको बैलेंस करके दिया जाए ताकि जो अगर ये इंसुलिन काम नहीं कर रही है तो दूसरा इंसुलिन दिया जाए इससे, और साथ में दूसरी हम जड़ी बूटियां देते हैं आप इस्तेमाल करें। कोशिश करते हैं कि महीना डेढ़ महीने में वो पेशेंट जो है वापस अपनी लाइफ में आ जाता है। वो अगर ज्यादा जैसे पेचीदा केसेस होते हैं, जारी बातें हम भी रेफर करते हैं, अगर हमारे पास जैसे कैंसर का पेशेंट आता है हम उसे कैंसर हॉस्पिटल रेफर करते हैं, तो ये रेफर का सिलसिला तो सबका चलता है। हाजमे का और इस तरह की चीजों के लिए आपके पास भी करते हैं, हर चीज के बारे में, जिल्द के लिए भी आपके पास, जिल्द के लिए भी आते हैं मेरे पास, मोटापे के लिए आते हैं, बेऔलाद लोग आते हैं मेरे पास, सब आते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छे नतीजे होते हैं, लेकिन मैं फिर भी यही कहूंगा कि अपने मौलिज का मशवरा जारी रखें। ठीक है। अच्छा, अब जो नौजवान है उनको आप क्या पैगाम देंगे कि अगर उनके वालिद को भी है, उनके दादा को भी था, या अम्मी को भी है, उनकी नानी को भी था, या दादी को भी था, या जो आप विरासत की बात कर रहे हैं मौरूसी, अगर पीछे पूरी चेन में जो है ना डायबिटीज के मरीज थे, अब एक नौजवान है वो ये प्रोग्राम देख रहा है, आप उसको क्या मशवरा देंगे कि तुम्हें ना हो, चाहे तुम्हारे पीछे वालों को था, तुम्हें ना हो, तुम ऐसा क्या करो कि तुम्हें नहीं होगा? सबसे पहले बाहर की चीजें वो बंद कर दें, खाना घर पे खाएं और अपने घर का साफ सुथरा, इसमें सब्जियों का इस्तेमाल ज्यादा करें, जैसे करेला हुआ, टिंडा, तुरई, लौकी, शलजम, ये चीजें हुई, इसका इस्तेमाल करें। पानी का टेक ज्यादा रखें, बाहर की चीजें बंद कर दें, वॉक करें साथ में, और अपने आप को खुश रखें। जितना खुश रहेंगे बीमारी आपकी आधी दूर हो जाएगी। सही। अच्छा, जो वेट लिफ्टिंग का शौक है नौजवान, हाँ हाँ, वो बॉडी बिल्डर बने, ये भी एक्सरसाइज के जुमरे में आ जाती है? बिल्कुल आ जाती है, ये बॉडी बिल्डिंग करते हैं, इसके अलावा जो है जो जिम जाते हैं, एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, अपने मसल्स बना रहे होते हैं, वो भी इसका इस्तेमाल, मतलब अपना ख्याल रख सकते हैं। ये भी आपकी एक वॉक भी है और आपकी एक्सरसाइज भी है, अपने आपको एक्टिव भी रख सकते हैं। तो जिनके मसल्स नहीं बन रहे होते ना, आपने अक्सर देखा होगा कि वो बेचारे बना रहे होते हैं, काफी कोशिश करते हैं, लेकिन उनका गाइड अगर अच्छा हो तो मसल्स बन जाते हैं। बास के सिर्फ सूखे सूखे हाथ होते हैं, पिचके गाल होते हैं। तो एक बूटी आती है बधारी कंद। अच्छा, बधारी कंद, इसको पाउडर बनाएं और आधी चाय वाली चम्मच एक गिलास दूध में मिला के एक टाइम रोजाना पिया करें। आपको किसी केमिकल वाली चीज लेने की जरूरत नहीं है। वाह वाह, आपके गाल भी अच्छे हो जाएंगे और बॉडी भी अच्छी हो जाएगी। क्या बात है, बहुत शुक्रिया हकीम शाह नजीर, आप तशरीफ लाए। मतलब नाजीन, ये था हमारा सेगमेंट एहतियात लाजिम है। हकीम साहब से रابطہ करने के लिए इनके नंबर्स, इनकी डिटेल्स हमारी स्क्रीन पर आपके सामने मौजूद हैं, इनसे रابطہ कर सकते हैं। हमारे साथ ये तकरीबन रोजाना ही होंगे और नई नई बीमारियों से क्या क्या एहतियात लाजिम है उस पर गुफ्तगू करते रहेंगे। चलते हैं ब्रेक की जानिब, वापस लौटेंगे तो हमारे साथ खल्के खुदा की खिदमत करने वाली आज भी एक एनजीओ, उनके रिप्रेजेंटेटिव हमारे साथ होंगे। आज उखुवत फाउंडेशन के रफका हमारे
साथ होंगे, स्काइप पर भी होंगे, यहाँ पे भी मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि वो किस तरह से खल्के खुदा की खिदमत कर रहे हैं और हम इस काम में इनका किस तरह से हाथ बटा सकते हैं। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है इफ्तार के बाबरकत लम्हात में न्यूज वन से बराह रास्त। आप देख रहे हैं बरकत रमजान नशरियात और जिस सेगमेंट की तरफ हम जा रहे हैं वो सेगमेंट है नेकियां कमाने का। और यकीनन जो लोग नेकियां कमाने के लिए खल्के खुदा की खिदमत करते हैं वो काबिल तहसीन है। आज हम भी कोशिश कर रहे हैं कि उनकी नेकियों में से कुछ हिस्सा हम हासिल कर सकें और एक नेकी हम भी कमा लें उनके हिस्से में से लेकर ताकि रब की रजा को हासिल कर सकें। सेगमेंट का नाम है एक नेकी। एक नेकी में आज हमारे साथ जो ऑर्गेनाइजेशन है वो है उखुवत फाउंडेशन और उखुवत फाउंडेशन का तारुफ हम पूछेंगे इनके रूहे रवा, इनके फाउंडर, इनके बानी डॉक्टर अमजद साकिब साहब से जो स्काइप के जरिए हमारे साथ हैं लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह ताला आपको अपनी पनाह में रखे। बहुत शुक्रिया आपने दुआ फरमाई, हम भी दुआ करते हैं अल्लाह आपको खुश रखे। जिस नेक मिशन को लेकर आप चल रहे हैं अल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी अता फरमाए और रमजान की बहुत बहुत आपको मुबारकबाद हो। दूसरे इनकी यानी उखुवत फाउंडेशन की रिप्रेजेंटेटिव हमारे साथ हैं मोहतरमा आयशा आफरीदी साहिबा जो स्टूडियो में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप भी तशरीफ लाएं। तो पहले एक पैकेज देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि उखुवत फाउंडेशन कितने अरसे से काम कर रही है, क्या काम कर रही है, किस तरह कर रही है और हमसे वो क्या चाहते हैं कि हम और आप इनकी किस तरह मदद कर सकते हैं ताकि ये अपने मिशन को तकमील की जगह पर पहुंचा सकें। पहले देखते हैं इनका एक पैकेज। यूं तो देखने में एक सी है ये दुनिया, मेरी आपकी हम सबकी दुनिया, पर कहीं खुशियों का जश्न है और कहीं रंजिशों का धरना, दुखों में अकेले और तफरुकात में खोया हुआ जमाना, कुछ के लिए आसान है फिर भी सबके लिए जीने का बहाना, जिंदगी को तो बहरहाल फिर भी हम सबने बिताना है, आजमाइशें तो हैं पर मायूसी नहीं, एक ही आसमान है और एक ही जमीन है, राहे शौक पुरसकून जुनून छुपा हुआ। 19 साल पहले ऐसी ही एक दुनिया की जस्तजू लिए 10,000 से शुरू होने वाला सफर आज 40 लाख घरानों के हाथ थाम चुका है। अखुवत ने लाखों लोगों के हुनर को उनकी हिम्मत बनाया, खुददारी और अजमत का ये सफर लाखों मेहनत कशों की कहानी है। जब हमें कहीं से उम्मीद की किरण नजर नहीं आती तो फिर हमें अखुवत याद आता है और अखुवत ही हमारा सहारा बनता है। अगर अखुवत का दामन से मैं मुंसलिक ना होता तो मेरे ख्वाब बिखर चुके होते, रेजा रेजा हो चुके होते। अखुवत की साथ की वजह से मैं अब बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरे बच्चे स्कूल जा रहे हैं और मुझे कोई परेशानी नहीं है। मैं अखुवत के इदारे में काम करती हूँ, इज्जत के साथ अपनी माँ का पेट पालती हूँ। हर मुश्किल वक्त में अखुवत हमारा साथ देता है। मैंने अपना जब सैलून शुरू किया तो मेरे पास एक सेट था उसका और काम माशाल्लाह काफी होता था, तो मेरी कोशिश थी कि अल्लाह करे कि मुझे कोई कहीं से कोई हेल्प मिल जाए तो मैं सेटअप बढ़ा लूं ताकि जो काम मेरा सेटअप के कम होने की वजह से नहीं हो पाता है वो भी हैंडल हो जाए, लेकिन ऐसा कहीं से हुआ ही नहीं, मुझे कहीं से कोई मदद मिली नहीं। फिर मुझे अखुवत के बारे में जब पता चला तो मैं इनसे मिली और वहाँ मुझे कर्ज हंसना मिला, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फिर एक सेटअप और ऐड किया तो जिसकी वजह से मेरे और भी काफी मसाइल हल हुए, तो वहाँ मेरी बेटी की एजुकेशन भी कंटिन्यू हुई, मैंने फिर उसको स्कूलिंग दोबारा स्टार्ट कराई, आज माशाल्लाह वो 9th में है। मैंने मैट्रिक इम्तिहान डिस्ट्रिक्ट भक्कर के एक स्कूल से किया और उसके बाद फर्स्ट ईयर के लिए डिग्री कॉलेज भक्कर में एडमिशन लिया, तो कुछ घरेलू मुश्किल हालात की वजह से मैं फर्स्ट ईयर न कर सका, तालीम छोड़ दी और एक वर्कशॉप से गाड़ियों की मरम्मत के काम का इरादा किया। मैं ये सोचता रहा, परेशान रहा कि तालीम सिर्फ पैसों से मिल सकती है, मगर मुझे ये नहीं मालूम था कि इस मुल्क में ऐसे मौसम, ऐसे रहनुमा, ऐसे लोग भी हैं जो हम जैसों का हाथ थामते हैं और हमें इस तालीमी सफर की तरफ गामजन करते हैं।
आज मैं अपने ख्वाबों को पाया तकमील तक पहुंचाने के सफ़र की तरफ रवा दवा हूँ, और इस सफ़र में तमाम तर साथ अखुवत कॉलेज का और अखुवत का है। दो माह पहले मेरी बेटी की शादी थी तो मैं बहुत परेशान थी, तो फिर क्लोज बैंक ने मेरा साथ दिया, इदारे अखुवत ने मेरे साथ तावन किया, और उन्होंने शादी पर मेरी बेटी को जो तोहफे भेजे उससे मेरा बहुत मुझे फ़ायदा हुआ, और मुझे जो है मेरी मुश्किलें आसान हुई। उस वक़्त मेरे अपने भी किसी ने मेरा साथ नहीं दिया जैसे अखुवत ने मेरा साथ दिया। मेहनत और लगन के ये सरचश्मे आज मुआशरे के कारामा शहरी बन चुके हैं। अगर एक शख्स का हाथ थाम ले तो हम गुरबत से पाक मुआशरे का कयाम अमल में ला सकते हैं। आए अखुवत के साथ मिलके वो दुनिया हकीकत में बसा लें जो अब तक एक ख्वाब है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, क्या बात है। अल्लाह ताला आपके इल्म में, उम्र में, फन में, हुनर में ज्यादा तरक्की अता फरमाए, आपको तौफीक दे के आप ज्यादा दखल के खुदा की खिदमत कर सकें। डॉक्टर अमजद साकिब साहब, इन दुआओं के साथ सबसे पहले तो मैं अपने लिए फख्र महसूस करता हूँ कि आपसे गुफ्तगू हो रही है और आप जैसे भाइयों से, बुजुर्गों से, दोस्तों से, रहनुमाओं से बातचीत करने का मौका मिलता है। 12-13 साल मुझे हो गए इस ट्रांसमिशन को करते हुए, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो यकीनन जिनसे बात करके खुशी महसूस होती है। माइक्रो फाइनेंसिंग, हेल्थ का शोबा, एजुकेशन, खाना, राशन, कोरोना से बचना, इतने सारे शोबों में आप काम कर रहे हैं। 40 लाख लोगों को आप फाइनेंस दे चुके हैं, 1 अरब से जायद। ये सिस्टम कैसे चलता है, सबसे पहले बताएं ख्याल कैसे आया कि एक ऐसा इदारा कायम करना है जिसमें सारे काम हो सके। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पहले तो मैं आपको मशकूर हूँ कि आपने इतने मेहरबान अल्फाज में हमारा तारफ करवाया और इतनी अच्छी बातें कही। बात यह है कि नेकी की ख्वाहिश किसके दिल में नहीं है, आपके दिल में भी है, हमारे दिल में भी है। जी जी, जब ये नेकियां इकट्ठी हो जाएं तो इनकी तासीर बढ़ जाती है। सही। तो हमने ये सोचा कि जिंदगी में, जब हमने ये 2001 में काम शुरू किया कि 10 20 50 100 लोगों की मदद करेंगे और यही तोशा आखिरत बन जाएगा। सही। लेकिन नेकी में कोई ऐसी कशिश है कि जब ये 10 20 50 का टारगेट पूरा हुआ तो फिर जो है ना वो शौक को और वसत मिल गई और दिल किया कि और कुछ करें और कुछ करें, तो यूं ये सिलसिला दराज से दराज होता चला गया। तो जाहिर है बहुत सारे मुश्किलात आई, बहुत सारे मसाइल आए, लेकिन दोस्त ऐसे थे, साथी ऐसे थे, और ये फलसफा ऐसा था जो जिसके साथ हमारी आशनाई हो गई। वो फलसफा है मुवाकात, यानी एक शख्स कहे कि दूसरे शख्स को कि तुम्हारे दुख मेरे हैं और मेरी खुशियां तुम्हारी हैं। सही। और हमने तो इनकॉर्पोरेट किया पूरे अपने मुआशरे पर, तो हमने कहा कि 50% लोग अगर खुशहाल हैं तो 50% लोगों को जो माली तंगदस्ती का शिकार हैं उनको अगर अपना लें तो हम एक खूबसूरत मुआशरे को जन्म दे सकते हैं। तो फिर ये सिलसिला आगे से आगे बढ़ता चला गया और जस्तजू बढ़ती चली गई, वसायल आते चले गए, और इसने मैंने और मेरे दोस्तों ने स्टार्टेड रीडिस्कवरिंग आवर सोल कि यही तो वो काम है जिसके लिए इंसान को पैदा किया गया, तख्लीक किया गया। तो इसने ऐसी लज्जत आई कि फिर ये बढ़ता चला गया। इब्तदाई तौर पर हम सिर्फ कर्जे देते थे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता तालीम के शोबा को भी हमने अपना लिया कि कैसे बच्चों को, वो भी कर्ज हासिल की एक सूरत है कि हम कहते हैं कि वो बच्चे आज हमारे पास पढ़ रहे हैं और कोई फीस नहीं दे रहे, ये फीस वो 15-20 साल के बाद अदा करेंगे। सही। तो ये भी एक लॉन्ग टर्म कर्ज हासिल है। सही। अच्छा ये बताइए कि जब आपने स्टार्ट लिया डॉक्टर साहब, तो ऐसे कौन से 2-4 लोग थे जिनको आप कभी नहीं भूलेंगे कि यहाँ तक पहुँचाने में उनका हिम्मत दिलाना, ये मैं कभी नहीं भूल सकता। नहीं, हिम्मत तो बहुत से लोगों ने दिलाई, मेरे मेंटर, मेरे उस्ताद एक शुएब सुल्तान खान साहब जो फाउंडर हैं आगा खान रूरल सपोर्ट प्रोग्राम के, वो थे। अच्छा। फिर वो बोरोवर्स थे जिनको इब्तदा में हमने कर्जा दिया, उनकी आंखों से फूटती हुई रोशनी और उनकी खुशियां हमारे लिए तहरीक बन गई। फिर हमारे बोर्ड के जो दोस्त हैं, हमारे मेंबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, वो सब लोग शामिल हो गए। फिर हमारे इब्तदाई जो साथी जो मुलाजम बनकर हुकूमत में आए, फिर हमारे डोनर्स, शुरू में आप देखें हमें 10-20-30 हजार रुपए की रकम भी जो डोनेशन को देता था तो हम बहुत खुशी होती थी कि गोया पूरा खजाना मिल गया। हाँ। तो एक शख्स भूलता, उन्होंने मुझे कहा मेरा नाम कभी ना बताएं, उन्होंने 2 लाख रुपए हमें दिए। अच्छा। 2001 में। अच्छा। तो हमें वो 2 लाख रुपए ऐसे लगे जैसे 2 अरब हैं। हाँ। ये इस बड़ी रकम हम लोगों को देने के काबिल हो गए। तो आज आप देखें कि हम हर महीने अल्हम्दुलिल्लाह 2 अरब रुपए की रकम बतौर कर्जा देते हैं, तो उस वक्त हमें 2 लाख रुपए की रकम जो है वो इतनी बड़ी लगी थी। क्या बात है, तो बहुत, जो है ना
जी बहुत नेकी का जो मैं समझता हूँ कि ये लम्हे जो हैं आहिस्ता आहिस्ता जब आप अच्छे रास्ते पे चल पड़े और आप इखलास की दौलत से माला माल हो तो फिर हर रोज आपको एक नई मंजिल से आप रूशनास होते हैं। अल्लाह ताला आपको हिम्मत इस्तिक्लाल खुशी सुकून और सब्र कनात की दौलत से नवाजता है। मैं एक बात जरूर कहूंगा कि ये एक इसका मफहूम है कि जब इंसान बंदों के काम अपने हाथ में लेता है तो फिर उस शख्स के और उन लोगों के काम अपने हाथ में ले लेते हैं। बहुत खूब माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा आयशा आफरीदी मोहतरमा हमारे साथ हैं, मैं जरा इनसे भी बात कर लूं। अच्छा ये बताएं कि सर जैसे कह रहे हैं कि स्टार्ट माइक्रो फाइनेंसिंग कर्जों से ही ये जहन बना फिर आहिस्ता आहिस्ता शोबे बढ़ते गए। पाकिस्तान में जो क्रेडिट कार्ड जब से स्टार्ट हुआ तो जो बैंकें दे रही थी वो परेशान हुई, शुरू में पैसे नहीं मिलते थे, रिकवरी नहीं होती थी। आज भी लोन जिनको दिया जाता है उनसे रिकवरी करना बहुत मुश्किल है। तो ये आप ये लाखों करोड़ों रुपए आप जो दे रहे हैं और वो भी छोटे छोटे लोगों को, तो रिकवरी रेट आपका क्या है पहले तो ये, और किन लोगों को देते हैं, क्या देखते हैं उसके पीछे, इन्वेस्टिगेशन वगैरह तहकीकात क्या करते हैं आप? हमारा रिकवरी रेट 99.9% है। अच्छा, और अखुवत का मतलब है मौखात ब्रदरहुड। तो हमारा जो बेसिक मकसद है कि हम मौखातिब मदीना पे काम कर रहे हैं, ये डॉक्टर साहब वाली बात है कि अल्लाह ताला ने इसमें हमारे लिए बरकत वाली है, हमारा साथ दिया है। हम उन लोगों को लोन्स दे रहे हैं जो लोग किसी फाइनेंशियल इदारे के पास जाके पैसे नहीं ले सकते क्योंकि उनके पास कुछ मॉर्गेज करने के लिए नहीं होता। सही। और ज्यादातर हम लोग अपने लोन्स जो हैं वो उनकी डिस्ट्रीब्यूशन मस्जिदों से करते हैं। अच्छा। तो हमारा जैसे लाहौर में बादशाही मस्जिद है, कराची में और छोटे छोटे इलाकों में जहाँ जहाँ हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं वहाँ कोशिश करते हैं कि मस्जिदों से करें, तो वहाँ पे आपका यकीन तो पुख्ता होता ही है। वाँ वाँ। लेकिन ये साथ साथ कहीं हमें अल्लाह के उस मकसद से भी जोड़ देता है कि हम लोगों की मदद कर रहे हैं। और ये सब वो लोग जो 10,000 रुपए या 20,000 रुपए का हमसे कर्जा लेके जाते हैं, ये कर्जा लेने के बाद छोटे चाहे 1 रुपए 2 रुपए या 5 रुपए भी ये अखुवत के डब्बे में जरूर डालते हैं। अच्छा। क्योंकि मैंने खुद देखा है कि उनका स्पिरिट है कि हम आज उनके साथ खड़े हैं, कल कोई किसी और के साथ भी खड़े हों। हम ये चाहते हैं कि ये जो अखुवत का मकसद है ये कभी ना रुके। सही। अच्छा डॉक्टर साहब आपकी तरफ दोबारा आ रहा हूँ, ये बताइए कि जो इस वक्त प्रेजेंट सिचुएशन है, आपको लगता है कि पिछले रमजान जितने गुजरे उससे थोड़ा सा मुश्किल रमजान होगा कलेक्शन के एतबार से, क्योंकि लोग दूसरी जगहों पे खर्च कर चुके हैं या कर रहे हैं, तो कुछ मदारिस मसाजिद भी इस एतबार से थोड़ी सी परेशान है, कुछ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस भी थोड़ी सी परेशान है। आपको लगता है ऐसा होगा या अल्लाह के काम है, अल्लाह निकाल देगा इस मुश्किल से भी और आपके अपने जो टारगेट्स होंगे वो भी अचीव हो जाएंगे? देखें थोड़ी बहुत परेशानी तो दो आती है, लेकिन बुनियाद है कि ये अल्लाह के काम, जैसे आपने कहा सही, ये खजाने भी हैं, ये उसके हैं, इस धरती पे जो कुछ है वो रब का है। सही। वो जब चाहेगा लोगों के दिलों में ये तासीर वो खुद पैदा हो जाएगी। तो अब यकीन करें कि पिछले 10-15 दिन में लोगों ने जिस तरह से खुद के तवस्त से लोगों की मदद की, वो एक मैं समझता हूँ कि तो हमें किसी तौर पर कोई उम्मीद नहीं है। हमें यकीन है कि यही से चश्मे का, यही से लोगों की मदद आएगी। बाकी जो मुआफात का तस्वर है, इस कदर लाजवाल तस्वर है, किसी के घर हो जाता है तो फिर उसके बाद उसको देने में कोई अमर माने नहीं होती। हमने तब तक बात की थी कि हम कभी ये नहीं कहते कि कर्जा दो कर्जा दो, कहते हैं कर्जा इज अ सेकेंडरी थिंग, असल चीज मुआफात है। बस किसी को अपना भाई समझ लो, जब आप किसी को अपना भाई समझ लोगे फिर आपके दिल में खुदा खुद ही मोहब्बत के लिए बीज डाल देगा कि भी आप भाई का हाथ थामना है, अब मुझे उसको आगे ले चलना है, उसकी मदद करना है। अच्छा ये बताएं डॉक्टर साहब, पता कलामे की माजरत, कि ये मस्जिद को मरकज जो आपने बनाया है तो ये फिजिकली कैसे मुमकिन होता है कि आप मस्जिद में बुलाते हैं, या मस्जिद के एरिया को सेंट्रल ऑफिस बनाया है, या जैसे सरकार दो आलम सल्लम के जमाने में मस्जिद में ही फैसले, मस्जिद में ही अदालत, मस्जिद ही पुलिस स्टेशन, मस्जिद ही सुलह का जरिया, मस्जिद ही इमदाद का जरिया बनता था, उस कॉन्सेप्ट पे आप काम कर रहे हैं? ये देखिए यही बिल्कुल 100% जो आपने बात कही कि मस्जिद तो सीट ऑफ गवर्नेंस थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तमाम तर बातें काम और पूरे हुकूमत ही पर निपटाए और इबादत भी यहीं पर की और तालीम भी की।
जब से हम मस्जिद में और इंस्टीट्यूशन दूर हुए हैं हमारी जिंदगी में बर्बाद आ गई है। तो एक तो ये है कि जो ट्रांसपेरेंस, जो अकाउंटेबिलिटी, जो पार्टिसिपेशन, जो शिकत और जो साथ मस्जिद में है वो नहीं। दूसरी चीज यह है कि हम अपनी इंस्टीट्यूशन इस्लाम से लेते हैं, लेकिन हम कहते हैं कि मस्जिद के अब जितने भी मुख्तलिफ मजहब के जो ताकत हैं इबादत के, उन सबको नेकी और खैर और खिदमत और मुआशरती बहबूद के कामों में शरीक होना चाहिए। वाह वाह वाह। तो हमारे इशारे में हम चर्चे भी काम करते हैं, हम दर्द भी काम करते हैं, सिंध में हम काम करते हैं, उन्होंने डाकू में यहाँ पर हिंदुओं को शिकायत है, उन्होंने हुकूमत नाम भगवान बैंक रखा हुआ है। तो हमारे वाह वाह वाह। डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, हम शफाफ के लिए, बरकत के लिए, सादगी के लिए और पार्टिसिपेशन के लिए प्रसिद्ध जाते हैं या मंदिर में या चर्च में, तो जिसका जो सच है उसको वहीं से रोशनी मिलती है। मेरी इंस्पिरेशन इस्लाम है, किसी और की इंस्पिरेशन कुछ और हो सकती है। तो मस्जिद ने या बाकी रिलीजियस प्लेसेस ने हमारे काम को एक खूबसूरत एक आहंग पक्ष दिया है कि हम कहते हैं ये जो जो बरकत है। दूसरी एक ये भी बात देखें ना कि मस्जिद में आपको खुदा मिलता है तो लोगों की खिदमत में भी तो खुदा मिलता है। हाँ। तो ये सारे काम अगर हम एक जगह पे कर लें तो और भी इसकी जो है खूबसूरती में इजाफा हो जाता है। क्या तो हमारे आर्ट्स फादर जो है ना, हर दफ्तर एक कमरा होता है वो मस्जिद के बाहर होता है। वाह वाह। मार्केट में उसके साथ एक मस्जिद होती है। आर्ट्स और दफातर में कुछ काम दफातर में होता है और लोगों की तरबियत का काम और बाकी उनकी इसलाह का काम, कर्जों की तकसीम का काम ये मस्जिद में होता है। यानी जो चीजें हमें इजाजत है कि ये सादगी से और इज्जत और तकद्दस और तकरीब से मस्जिद में हो सकती है वो मस्जिद में होती है। जो दफ्तर में होती है, कागज वहां पड़े होते हैं, डॉक्यूमेंट्स वहां पड़े होते हैं, वहां पड़ा होता है। तो ये एक हम आपने इसको एक दोनों चीजों को जोड़कर वाह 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 ठीक है पेश किया है मॉडल, इसके अंदर बेपनाह खूबसूरती है। बहुत बहुत खूब गुफ्तगू जारी रहेगी। मोहतरमा भी यहाँ पर है, डॉक्टर साहब भी लाइन पर है और उखुवत फाउंडेशन की जो तवद्दो है, मेहनत है, कोशिश है, जिद्दोजहद है, इस पर मजीद रोशनी डालेंगे एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है इफ्तार के बाबरकत लम्हात में न्यूज वन से बराह रास्त बरकत रमजान नशरियात के साथ। एक नेकी हमारा सेगमेंट है और मौजूद है हमारे साथ उखुवत फाउंडेशन के रूह रवान डॉक्टर अमजद साकिब साहब और मोहतरमा आयशा आफरीदी साहिबा, और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये किस तरह से एक ख्याल आया कि इतना बड़ा सेटअप, इतना बड़ा नेटवर्क खलके खुदा की खिदमत के लिए कायम करना है। डॉक्टर साहब ने बड़ी मुफीद बातें बताई और मैं खुद भी चाहता हूँ कि रमजान मुबारक में चूंकि एक नेकी का सवाब कई गुना ज्यादा बढ़ा दिया जाता है, तो क्यों ना हम माह रमजान मुबारक में उखुवत फाउंडेशन की इमदाद करें, मदद करें, हाथ बटाएं, डोनेशंस दें ताकि ज्यादा से ज्यादा गरीबों को और लोअर मिडिल क्लास लोगों को जो अपना कारोबार करना चाहते हैं, इज्जत से काम करना चाहते हैं, उसको ये लोन्स दे सकें। आजकल राशन की तकसीम का मामला है, उसमें इनकी हम मदद कर सकें। हेल्थ के शोबे में ये काम करें, हम इसमें इनकी मदद कर सकें। ये एजुकेशन के शोबे में काम कर रहे हैं, हम इसमें इनकी मदद कर सकें। तो ये सारे शोबों में अगर हम चाहते हैं कि काम ये करें लेकिन हम भी हिस्सेदार बन जाएं, कल मैदान हशर में सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हम कह सकें कि आपके उम्मतियों की खिदमत करने के लिए एक तंजीम थी, एक फाउंडेशन थी जो तगोदो कर रही थी, मेहनत कर रही थी, हमने थोड़ा सा हिस्सा इसमें भी दिया था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी इस नेकी के एवज आपकी शिफात कर देंगे और सारे गुनाह भी माफ हो सकते हैं। अल्लाह ताला की रहमत और हुजूर पुनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रऊफ और रहीम होना ये कुरान हदीस से साबित है कि जहां सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत का ख्याल रखते हैं वह अल्लाह ताला अपने बंदों से 70 माओं से ज्यादा शफीक है। तो कोशिश करें कि इस महीने में कुछ ना कुछ जहां आप खर्च करते हैं तो उखुवत फाउंडेशन को भी इसमें जरूर याद रखें। अच्छा मैडम ये बताएं कि एजुकेशन के शोबे में किस तरह से काम कर रही है उखुवत फाउंडेशन? देखिए हमारा जैसे हम कर्जे बिला सूद देते हैं तो हम तालीम बिला फीस देते हैं।
بلا فیس جی اچھا اور اخوت یونیورسٹی لاہور میں ہے قصور میں اچھا اور وہاں پہ ہمارے پاس بچے پڑھ رہے ہیں اور جتنے اخوت کے پاس ہمارا ایک کیمپس ہے اخوت کالج چکوال وہاں پہ صرف لڑکیاں پڑھ رہی ہیں ایک کیمپس ہے فیصل آباد میں اور کراچی میں ہم نے این جے وی اسکول اڈاپٹ کیا ہوا ہے یہ سب سے پہلا سندھ کا پبلک اسکول ہے اور یہاں بھی ہمارے پاس 1400 بچے پڑھ رہے ہیں جس میں صرف 135 بچے ہاسٹل میں ہمارے پاس این جے وی اسکول جو ایم اے جنا روڈ ایم اے جنا روڈ تو ہمارا مقصد ہے کہ ہم تعلیم ان بچوں کے لیے آسان کر بنا سکیں جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے تعلیم کو اچھا اور ہیلتھ کے شعبے میں کیا ہو رہا ہے ابھی ہم جیسے کرونا ہے تو ہم نے وہ ڈسٹریبیوشن شروع کی ہے سوپس وغیرہ کی اچھا اور پروٹیکٹیو اکوپمنٹس بھی ہم نے دیے ہیں اور کرونا کی وجہ سے اخوت پورے پاکستان میں کام کر رہی ہے اس وقت ہم لوگوں کو کھانا راشن جتنی مدد کر سکتے ہیں ہم ان کی جس بھی طریقے سے والنٹیئر کر کے ڈونیشنز دے کے ہم اس وقت اس میں بھی بہت زیادہ کام کر رہے ہیں ماشاء اللہ اچھا ڈاکٹر صاحب آگے کے کیا گولز ہیں کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں کہاں جانا چاہتے ہیں کیا کیا چیزیں آپ دیکھتے ہیں کہ اس کی کمی ہے پاکستان میں سوشل سیکٹر میں تو وہ میں کروں یا اخوت فاؤنڈیشن کرے ایسی کیا پلاننگ ہے آپ کی جی میں یہ عائشہ نے بڑی خوبصورتی سے یہ ساری باتیں بتائیں ایک چیز کا میں تھوڑا سا اضافہ کروں گا کہ جو این جے وی اسکول میں ہمارے بچے پڑھتے ہیں ہاسٹل میں وہ پورے سندھ کے بچے ہیں انٹیریئر سندھ سے بھی بچے وہاں پر آتے ہیں صرف کراچی کے بچے نہیں ہیں اس کے علاوہ ہمارے جو باقی صوبوں میں کیمپسز ہیں وہاں پر بھی وہ ریزیڈینشل انسٹیٹیوشن ہیں جس میں چاروں صوبوں گلگت بلتستان کے برابر برابر کوٹا کے مطابق بچے پڑھ رہے ہیں تو ہم نے یہ نیشنل انسٹیٹیوشن بنائے ہیں اف اٹ از لوکیٹڈ ان کراچی آر ان قصور آر ان چکوال اٹ ڈزنٹ مین کہ یہ صرف اس علاقے کے لیے پورے پاکستان کے لیے کیونکہ اس میں بچے وہاں پر رہائش اختیار کر کے پڑھتے ہیں اور ان سے کھانا پینا پہننا کپڑے ٹیوشن ہر چیز جو ہے وہ حکومت کے آپ جیسے دوست جو ڈونرز ہیں وہ پرووائڈ کرتے ہیں اس توقع پر کہ یہ بچے کل کو لیڈر بنیں گے اور 10-15 سال بعد اپنی فیس واپس کریں گے تو کوئی اور بچہ پڑھ جائے گا ٹھیک ہے کوئی اپیل کرنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب پاکستان میں سارے لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کو باہر بھی ایک خاندان کی زندگی بچانی ہے تو آپ نے اس سے مواخات کرنی ہے ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ صرف اخوت کو آپ مدد دیں ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ اس مواخات کے تصور کو اپنا لیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا آپ ایک شخص کو اپنا لیں آدھا پاکستان آدھے پاکستان کو اپنا لیں تو دکھ پر غم ختم ہو جائیں گے ہاں آپ کے پاس اتنے وقت نہیں ہے یا آپ کسی ایسے لوگوں کو ڈھونڈ نہیں سکتے تو پھر آپ اپنی زکات ہمیں دیں ہم بچوں کو پڑھائیں گے آپ صدقات دیں ہم قرض حسن دیں گے اور ہم آپ کی نیکیوں کو ہی آگے پھیلانے کی کوشش کریں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ نیکی کو کرتا ہے تو جو اس میں اس کا ممد و معاون بنتا ہے وہ بھی تو اتنی ہی بڑی نیکی کرتا ہے تو آپ نے پیغام دیا کہ یہ نیکیوں کا مہینہ ہے تو یہی نیکیاں ہیں دوسروں کو اپنا اپنائیں بہت شکریہ آپ کو آخری 30 سیکنڈ میں کوئی بات کرنا چاہیں ریمارکس دینا چاہیں اپیل کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں میں یہی کہنا چاہوں گی کہ یہ بہت بڑا کام ہے اور اخوت ایک موومنٹ ہے ہماری معاشرے کے جتنے بڑے بڑے مسائل ہیں ہم ان سب تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں میں لوگوں سے یہی درخواست کروں گی کہ آپ آئیں ہمارا ساتھ دیں آپ آئیں ہمارا کام دیکھیں ہمارے ساتھ چلیں ہمارے لوگوں سے ملیں ہم ایک فیملی ہے 4.2 ملین لوگوں کا ساتھ ہے ہمارا ہم چاہتے ہیں اور سب لوگ ہر طریقے سے ہم تک ریچ آؤٹ کریں اور ہم اس کو اور بڑا موومنٹ بنانا چاہتے ہیں بہت خوب بہت شکریہ ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر اسکائپ پر آئے اپنا قیمتی وقت دیا ہماری رہنمائی فرمائی مجھ خاکسار کے لیے اور میرے جیسے کئی لوگوں کے لیے یہ سعادت کی بات ہوگی کہ ہم اخوت فاؤنڈیشن کے لیے کام آ سکیں میں شبیر ابو طالب کبھی آپ کے کام آ سکا آپ ضرور مجھے یاد کریں اور میرے ساتھ دیکھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں جو ڈاکٹر صاحب کا اور ان کی اخوت فاؤنڈیشن کا ساتھ دے سکیں تو رضاکارانہ طور پر ہمیں اپنی خدمات پیش کرنی چاہیے آپ کا بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی محترمہ بہت بہت شکریہ اپیل ایک بار پھر کام کریں کام کے ساتھ ساتھ جو کمائیں اس میں سے کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کریں خود خرچ کر کے خود محنت کر سکتے ہیں خود پہنچا سکتے ہیں اس سے اچھی بات نہیں اگر خود محنت یا جا کر کام کرنے کا وقت نہیں آپ کے پاس تو اخوت فاؤنڈیشن کا ساتھ دیں اپنی زکات خیرات فطرات عطیات کی رقم ڈونیٹ کریں اخوت فاؤنڈیشن کو آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد
خوش آمدید ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں نیوز ون سے براہ راست برکت رمضان نشریات کے ساتھ اور موجود ہیں ہمارے ساتھ ممتاز عالم دین علامہ شہریار صاحب ان سے کچھ گفتگو کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں شبیر بھائی آپ؟ اللہ کا شکر علامہ صاحب آپ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں الحمدللہ رب العالمین. اچھا مشاہدہ بتائیں کہ ایک ڈیڑھ مہینے سے یہ جو صورتحال نئی پیدا ہوئی ہے اس میں اور اب رمضان اس میں داخل ہو گیا یا ہم رمضان میں داخل ہو گئے یہ مہینہ سایہ فگن ہو گیا اب صورتحال کا مشاہدہ کریں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں لوگوں میں کوئی شرمندگی کوئی توبہ و استغفار کا جذبہ ہے اور لگتا ہے کہ وہ اپنے کیے پر یا ہم سب اپنی لغزشوں پر نادم ہیں اور رب کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں یا ویسے ہی ماحول ہے بس مذاق بھی ہو رہا ہے لطیفے بھی بنائے کرونا کے اور واٹس اپ دیکھ رہے ہیں سو رہے ہیں کھا رہے ہیں مزے ہو رہے ہیں آپ نے کیا مشاہدہ کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم. شبیر بھائی سب سے پہلے تو ہماری قوم کو ایک جملہ دیا گیا تھا ڈرنا نہیں ہے لڑنا ہے. جی ٹھیک ہے نا. پھر اس سے بھی لطیفے ہوئے کہ بھائی کرونا سے پتہ نہیں ڈرنا نہیں ہے لڑنا نہیں ہے اور بیوی سے لڑنا نہیں ہے ایسے قسم کے خلافات آتی ہے. ٹھیک ہے نا. سب جب ہم بیٹھ گئے یہ بات سن کر کے جی ہم نے ڈرنا نہیں ہے تو ویسے ہی آپ نوٹ کریں کہ ہم مسلمان خاص طور پر پاکستانی تو کچھ زیادہ ہی نڈر ہے. ہاں ہے نا. اللہ تعالیٰ سورہ مائدہ میں فرماتا ہے کہ لوگوں سے مت اللہ سے مت ڈرو بلکہ اللہ سے ڈرو. آل عمران میں بھی اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے ٹھیک ہے تم جو اگر مومن ہو تو اللہ سے ڈرو. صحیح ٹھیک ہے نا. اب اتنا بڑا پوری دنیا کے اندر ایک مس ہے ہوا. اب یہ ایک الگ بحث ہے کہ مین میڈ ہے ہیومن میڈ ہے کیا ہے بابا ہے عذاب ہے واٹ ایور اٹ از لیکن ایٹ لیسٹ جو کچھ نظر آ رہا ہے اب دیکھے دیکھو تو ڈینائی نہیں کر سکتے نا. صحیح. اور ایک اتنا اچھا بہترین موقع ملا تھا قوم کو ایک ہونے کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہونے کا توبہ کرنے کا رب کو راضی کرنے کا لیکن یہ گولڈن چانس بھی ہم نے مجھے لگتا ہے کہ مس کر دیا. مس کر دیا. صحیح. میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے مس کیا ہے. صحیح. اب ہر ایک پھر سوشل میڈیا نے اپنی طاقت دکھا دی نا. صحیح. ہر ایک نے نئی نئی کانسیپٹ دے دیے نئے نئے پوسٹولیٹ دے دیے نئے نئے نظریات دے دیے ارے یہ جی ہوا ہے یہ فلاں ہے یہ دمکانا ہے پاکستانی حکومت بھکاری ہے اور جو ہے نا یہ جو ہے نا زیادہ سے زیادہ موتیں دکھا کے وہ چندہ لینا چاہتی ہے الغرض جتنے موسمی بات. صحیح. میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں بین پاکستانی ہوں جی مجھے میرا کیا فرض تھا کہ میں اللہ عزوجل کی بارگاہ میں چھک جاتا میں اپنے گھر والوں کو بھی لے کر کے بیٹھ جاتا کہ چلو یار آؤ نمازیں ہم گھر پہ ہی ہمیں اگر پڑھنے کا حکم ہوا ہے تو چلو ہم نمازیں پڑھ لیں کچھ اللہ کے حبیب کے اوپر درود و سلام بھیج دیں ہم کچھ اللہ کے قرآن کو جو ہم صرف ہیل ہیل کر عربی میں ہی پڑھ رہے ہیں چلیں ایک آدھ صفحہ ہم اس کے ترجمے کے ساتھ پڑھ لیں. ہمارے اتنے آئمہ کرام بزرگان دین کے ہمارے پاس بیانات کے آڈیو کلپ یا ویڈیو کلپ آتے ہیں ان کو کچھ سن لیں. صحیح. لیکن نہیں میرا مشاہدہ یہ ہے بچوں کے ہاتھوں میں اسمارٹ فونز ہیں کوئی پبجی کھیل رہا ہے کوئی لوڈو کھیل رہا ہے ساری ساری رات شہری کا یہی ہوتا ہے فجر پڑھتے اس کے بعد سو جاتے ہیں لاک ڈاؤن ہوا ہے کام دھندے پہ تو جانا نہیں ہے. صحیح. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہم مزید مجھے تو پہلے دیجیے گا پلیز مجھے تو لگتا ہے مزید اور اللہ سے دور ہو گئے شیطان سے پہلے ہم قید ہو گئے اور قید ہو گئے اور ہم اللہ سے دور ہو گئے. اللہ. اچھا یہ بتائیں شہریار صاحب کہ آپ کو آپ کس فیور میں ہیں؟ ایک کنفیوژن کی پوزیشن ہے نا کہ لاک ڈاؤن مکمل 15-20 دن کا ٹائٹ ہو جانا چاہیے یا لاک ڈاؤن اور کاروبار ساتھ ساتھ چلائیں تاکہ سختی بھی رہے اور مزدور دیاری دار بھی پریشان نہ ہو دونوں ساتھ ساتھ چل سکتے ہیں یا ایک طرف ہو جانا چاہیے؟ دیکھیں میرا ذاتی یہ میری ذاتی رائے میں آزادی اظہار رائے کا اختیار حاصل حق ہے استعمال کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ آپ لاک ڈاؤن جس کو ہم لاک ڈاؤن کہتے ہیں تماشا ہے لاک ڈاؤن نہیں ہے. صحیح. تو یہ پہلے تو ہماری گورنمنٹ چاہے وہ سندھ حکومت ہے یا چاہے وہ فیڈرل حکومت ہے یہ تماشا بند کر دیں میرا خیال ہے. صحیح. ایک میرا ذاتی میں پچھلے پرسوں کی بات بتا رہا ہوں آپ کو رمضان سے ایک دن پہلے کی بات میں گیا تھا شیر شاہ کالونی میں اندر کسی سے ملنے کے لیے جی. بہت ایمرجنسی کوئی کام پڑ گیا
कैन यू बिलीव कि देयर वाज नॉट अ सिंगल लॉकडाउन. लॉकडाउन कैसे किसको वहां जाकर वो लतीफा लग रहा था मुझे. अच्छा, एवरीथिंग वाज ओपन, सब कुछ खुला हुआ था, बच्चे खेल रहे हैं, माएं निकली हुई है, बाप निकले हुए हैं, कोई पानी भर रहा है, कोई कुछ कर रहा है. मुझे लगा ही नहीं कि मैं पाकिस्तान के किसी इलाके के अंदर हूँ जहाँ लॉकडाउन चली. तो अब करना क्या है, क्या करना चाहिए? करना ये सर, करना तो ये चाहिए कि आप ओपन कर लें. अच्छा, फिर जो होगा देखा जाएगा. जो होगा देखा जाएगा. अल्लाह आपके सामने है, वहां पर देखें उन्होंने ओपन कर दिया, कोई लॉकडाउन नहीं किया. कई अफ्रीकी ममालिक में कोई लॉकडाउन नहीं है, वहां पर कोई स्प्रेड आउट नहीं हो रहा. जिन्होंने ये खौफ जो है ना, सॉरी टू से बट इट इज इफेक्ट, ये खौफ बिठा दिया गया है. काश के ये खौफ अल्लाह जबजल का होता. अब ये खौफ ये होता कि हमने रसूल करीम के सामने किस मुंह से जाना है. अल्लाह अल्लाह, ये खौफ हमारे हम सामने दामनगीर होते, वल्ला हम उधर से भी बच जाते, यहाँ से भी बच जाते. बहुत बहुत शुक्रिया अल्लामा शहरयार साहब, आपने अपने कीमती ख्यालात से हम सबको फैजियाब किया. अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, बहुत शुक्रिया. चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें उलमाए कराम के साथ हमारी महफिल सजी होती है, साथ सनाखाना रसूल भी होते हैं, यानी इल्म की बात भी होती है, अकीदत की बात भी होती है. सेगमेंट का नाम है बज़्मे इल्म व अकीदत. अकीदत में हमारे साथ मौजूद है आपके, हमारे हम सब के मोहतरम व मुकर्रम, हमारे शफीक, हमारे मेहरबान हजरत अल्लामा पीर सैयद मुजफ्फर शाह साहब. अस्सलामु अलैकुम शाह साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं. और इनके साथ मौजूद हैं मुमताज सनाखा, पाकिस्तान के मशहूर मारूफ बैन अल-अक़वामी शरत याफ्ता पुरजोश सनाखा हाफिज गुलाम मुस्तफ़ा कादरी साहब, आपको भी अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम सलाम. और इनके साथ मौजूद हैं बहुत खूबसूरत अंदाज में शायरी करते हैं, गुफ्तगू करते हैं दरसे तरावी में रोजाना आपके हमारे साथ होते हैं जनाब अल्लामा निसाले उजागर साहब, आपको भी अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम सलाम, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया. मौजू आज का है अजाब इलाही. गुफ्तगू बड़े करते हैं लोग, और ऐसे ऐसे लोग करते हैं जिन्होंने कभी दो सफे नहीं पढ़े और प्रोफेसर बने हुए हैं. ये अजाब है, ये कहर है, इसकी ये किस्म है, इसकी वो किस्म है. फिर तस्वीरें लगाते हैं और फिल्मों के सीन लगा देते हैं, ये बिल्डिंग गिर रही है, इस तरह से पानी आ रहा है, सुनामी आ रहा है. असल में अजाब कहते किसे हैं, पिछली कौमों पर किस तरह से आया, हमारे लिए या उम्मत मुस्तफ़ा के लिए इसके बारे में क्या चीज़ें आई हैं, अजाब की शक्लें क्या क्या हो सकती हैं, फिर इसी में से लिंक करके आजमाइश और इम्तिहान किसे कहते हैं, ये हज़रत अल्लामा पी सैयद मुजफ्फर शाह कादरी साहब से आज हम सवाल करेंगे और पूछेंगे. तमहीदन पहले मैं शाह साहब से गुजारिश करूंगा कि बताएं कि अजाब इलाही क्या है. जी शाह साहब. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपने रहमत के साए में रखे और हमारे लिए खैर का इरादा फरमाए, और तमाम उम्मत मुस्लिमा से अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह रब्बुल आलमीन हर किस्म के अज़ाबात से महफूज व ममनून. अज़ाब इलाही से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला की नाराज़गी, और ऐसी नाराज़गी के पे हम मुसलसल शफ़क़त इनायात और तलकीन के बाद जो दरअसल इंसान ही की खैरख्वाही और उसकी ज़िंदगी के असल सुकून और उसकी ज़िंदगी के असल करार का जो सबब है, वो चीज़ें उसके सामने ला कर रखी गई. जिस तरह बिला तशबी एक माँ अपने छोटे बच्चे को पालते वक्त उसे हर किस्म की सहूलियात और हर किस्म की राहत मुहैया करने के लिए इंतहा करती है, और सारी मुशक्क़तें वो खुद उठाती है और अपने बच्चों के लिए राहत का इंतजाम करती है, और हर उस चीज से वो अपने बच्चे को रोकती है और हर चीज से उस बच्चे को मना करती है, बाज रखती है, जो बच्चे को वक्ती तौर पर तो बड़ी हसीन लग रही होती है, बड़ी मुफीद लग रही होती है, लेकिन बच्चा अगर उसमें मुलव्विस हो जाए या उससे बराए रास्त हो जाए तो उसी जान को भी खतरा है, उसके अखलाक को भी खतरा है. मसलन आप गौर कीजिए कि छोटे बच्चे को माचिस हाथ में लेने का, हाँ बड़ा शौक है, आग के करीब जाने का, चूल्हे के करीब जाने का, छुरी हाथ में लेने का, ये एक बड़ा शौक होता है. अगर ना रोके तो वो फौरन किचन में जाकर वो ये काम करने के लिए जाता है, लेकिन माँ आगे से उसको रोकती है, डांटती भी है, प्यार भी करती है, समझाती भी है. तो उस उम्र में अगर मैं और आप और हम सब पहुंच जाएं और उस बच्चे की कैफियत को देखें कि क्यों ललचाता है, उधर जाता है, सही, तो उसकी तबीयत में इस कदर नादानी है कि वो अंजाम से बेखबर है, और माँ उसकी मुसलिह और मुशफिक है, इसलिए वो रास्ते में आड़े आती है. तो उस वक्त बच्चे के नजदीक सबसे ज्यादा बुरी अगर कोई जात होती है तो माँ होती है. हाँ. कि ये मुझे मेरे मकसूद तक नहीं पहुंचने, जो मेरी तमा है वहां तक नहीं पहुंचने. लेकिन जब वही बच्चा बालिग नजर हो जाता है और सूद बूद उसे आ जाती है
तो वो माँ के कदमों को चूम रहा होता है कि माँ अगर तू उस वक्त ना होती और मेरी नादानी और जज्बातियत के फैसले के सामने तू हायल होकर मुझे उस अजाब और उस नुकसान से बराह रास्त होने से न रोकती तो आज मैं जिंदा ना रहता। तो बस इस तरह इस मिसाल से समझने के लिए आगे बढ़िए कि इसी तरह इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने उसके सामने होता है कि वो बिल्कुल नादान और अपने हर ललचाई भी चीज को हासिल करने की कोशिश करता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन का अहकाम उसका फरमान उसकी तरबियत के लिए उसकी नशोनुमा के लिए उसकी हर असल खैर ख्वाही के लिए उसके अहकाम और ये जितनी हिदायत और रोक टोक होती है बिल्कुल उसी हवाले से होती कि तेरे लिए ठीक नहीं, इसकी बजाय ये ले ले, इसकी बजाय ये ले ले, इसकी बजाय ये कर ले, इसकी बजाय ये कर ले, उसमें तेरे लिए असल शौक भी है, दबाव भी है, सुकून भी है। लेकिन जब इंसान इन चीजों से बाज नहीं आता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला तलकीन और नसीहत को रोक देता है। और रोकता भी कब है, जिस तरह आपने कहा तो मैं आखिरी जुमला इस पे अर्ज करूं, गुज़िश्ता अंबिया की उम्मतों पर उनकी नाफरमानियों को जो अजाब आया उसमें कौम नादानी में इस कदर ढीठ हो जाती है वो कहती है आप हमारे कोई मुखलिस नहीं, आप दरमियान से हटें। अच्छा आप क्या करें, आप ये करूंगा तो आप मुझे मारेंगे, ये करेंगे तो आप मार लें, जो आपको करना है कर लें। अच्छा। तो फिर वो मुंह से खुद उस बुराई का और उस अजाब का मुतालबा करते हैं कि ठीक है जो आपको करना है आप कर लें। तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला का अजाब आता है। अजाब आने से मुराद ये कि जो एहतियात है जब वो हट जाती है तो नाराजगी की बिना पर नुकसान और तकलीफ में उनको मुब्तला कर दिया जाता है सजा और पनिशमेंट के तौर पर। आप रियासत भी देखें ना, कहा कि ये काम आपने नहीं करना, लॉकडाउन में आपको ये पाबंदी करनी और ये आपकी हिफाजत सेहत के लिए, नहीं करेंगे हम आपको जंजीरों में बंद करेंगे, हम आपको कैद करेंगे, हम आपको सजा देंगे, आप पर FIR लॉन्च होगी। तो ये जो सजा है दरअसल वो किसके एवज में जब आप कानून को फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो लिहाजा जजा और सजा का जो ये निजाम है ये सरासर एक फजल का निजाम होता है। हम खुद इसको अपने लिए एक अजाब बनाते हैं फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन, क्योंकि एक बंदे की वजह से लोग बदनाम हो रहे हैं, एक बंदे की वजह से तमाम मामलात खराब हो रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की गिरफ्त उसके ऊपर इसलिए आती है ताकि ये औरों के लिए इबरत बन जाए और ये हम काम ना करें, बाज रहे। और इसको रोकने से पूरी इंसानियत और पूरे माशरे की फिक्र को रोक दिया जाए तो फरमा इन्ना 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 बख्श रब्बी कल शदीद, कि आपके रब की जो पकड़ है वो इंतहाई सख्त है। और बात को खत्म करता हूं इस पर कि दो किस्म के लोग होते हैं कि एक तो नसीहत के साथ उस तरफ बात को मान लेते हैं और एक वो है कि जब तक उनको पकड़ा ना जाए और उन पर सख्ती ना की जाए और उन पर ये गोया के सजा का सिलसिला नाफिज ना किया जाए तो वो उस बात से मानते नहीं है। तो ये है उसका वो फलसफा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से अपने बंदों की इस्लाह के लिए होता है। बहुत खूब माशाल्लाह। हाफिज गुलाम मुस्तफा कादरी हमारे साथ मौजूद है, इनसे कलाम भी सुनते हैं फिर गुफ्तगू को अजाब इलाही के मौजू को इंशाल्लाह फिर आगे बढ़ाते हैं। हाफिज क्या खबर क्या सजा मुझे को मिलती, मेरे आका ने इज्जत बचाली। क्या खबर क्या जैसा दाता
بات ہے سبحان اللہ پرسوز کلام پرسوز انداز میں اور پرسوز ماحول کے ساتھ پیش کیا حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب نے. تو چلتے ہیں بریک کی جانب, واپس لوٹیں گے. بزم علم و عقیدت ہمارا سیگمنٹ جاری رہے گا, مظفر شاہ قادری صاحب موجود ہیں اور عذاب الہی کے موضوع پہ گفتگو کریں گے, ساتھ میں صالح اجاگر صاحب بھی ہیں. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. رمضان نشریات کے ساتھ نیوز ون سے براہ راست بزم علم و عقیدت ہمارا سیگمنٹ ہے اور علامہ مظفر حسین شاہ قادری اور علامہ نثار اجاگر صاحب ہمارے موجود ہیں, ساتھ ساتھ حافظ غلام مصطفیٰ قادری بھی ہیں. کلام بہت پرسوز پیش کیا حافظ صاحب نے اور عذاب الہی چونکہ ہمارا آج کا موضوع ہے. شاہ صاحب, آج کل کے جو صورت حال ہے اس میں ہر شخص جو ہے وہ تجرباتی گفتگو یا اپنے تئیں پروفیسر بننے والی گفتگو بھی کر رہا ہے اور سب کا اپنا الگ الگ پوائنٹ آف ویو ہے, لیکن آنکھ بند کر کے بغیر کسی دلیل کے یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ عذاب ہے. کچھ کہتے ہیں اس سے بڑا عذاب آنے والا ہے, کچھ کہتے ہیں یہ کچھ نہیں ہے, چاہے جو کرو اس سے کچھ بھی نہیں ہونا ہے. یہ تینوں صورتیں یعنی انتہا درجے کی, درمیانے درجے کی اور نچلے درجے کی جا رہی ہیں. اس صورتحال کو آپ کس خانے میں ڈالیں گے, یہ عذاب ہے یا شدید عذاب اس سے بھی ہو سکتا ہے یا یہ کچھ نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, سب سے پہلے قرینہ اور قاعدہ یہ ہے کہ جب ہمیں کوئی خیر اور نفع اور منفعت کی چیز ہمیں ملے جو ہمارے لیے خیر کی ہو, تو یہ تو ضرور کہا جائے کہ یہ اللہ رب العالمین جل وعلا کے فضل سے اور اس کی خیرات ہیں, ہم اس کے مستحق نہیں تھے. ٹھیک ہے. لیکن اگر کوئی بدی ہمیں پہنچے اور کوئی برائی ہمیں آئے یا موجودہ جو صورتحال ہے اس قسم کی کیفیت ہو, تو اس پہ ضرور یہ کیا جائے
کہ یہ ہمارے احاطوں ہی کا کرا دھرا ہے اور یہ ہمارے اعمال کا کرا دھرا ہے اور اصل بھی یہی ہے. قرآن کریم نے اس بات کو ذکر کیا وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. یہ جو تمہیں جو یہ مصیبتیں پہنچتی ہیں یہ پریشانیاں پہنچتی ہیں دراصل یہ تمہارے ہاتھوں کا کیا دھرا ہے اور تم نے تو ایسے ایسی قیامت ڈھائی ہے کہ اگر ہم اس پر تمہاری گرفت کرنے پر آئیں تو کیا سے کیا ہو جائیں. ویعفو عن کثیر اور بہت سی وہ چیزیں جس کو ہم اپنے فضل سے معاف کر دیں. ایک بات اب اس بات میں پڑھنے کی بجائے کہ یہ عذاب ہے یا آزمائش ہے سوال پوچھنا چاہیے ایک اس کا مزاج سمجھنا چاہیے ایک اور چیز ہے لیکن اصل یہ چیز کرنی چاہیے کہ میں کیا کر رہا ہوں میرے معاملات کے اور آج آپ دیکھیے اگر وقت رہا تو آگے ہم ذکر کریں گے نعوذ باللہ من ذالک. اللہ رب العالمین ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے اور آزمائش میں مولا کریم اللہ ہمیں آزمائش میں مبتلا نہ کرے اور اگر کبھی ایسے حالات آ جائیں تو اللہ رب العالمین پھر استقامت عطا فرمائے کیونکہ جو کلمہ ہماری زبان پڑھتی ہے یا ہم راغب ہیں سب اسی کے فضل سے ہے تو وہی پھر ہمیں استقامت عطا فرمائے کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. انبیاء کرام کی زندگی کو آپ دیکھیں تو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ جب خیر ملے گی تو اس کو منسوب کیا جائے گا اللہ کی فضل کی طرف اللہ کی طرف اور کوئی بدی یا آزمائش ہمارے سامنے آئے گی تو وہ یقیناً ہمارے ہاتھوں کا کیا دھرا ہے. سب سے پہلے اس بات کو اگر آپ دیکھیں کہ انبیاء کرام اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جب دعا کرتے ہیں یا عذاب یا آزمائش کے ختم ہونے کے لیے اللہ رب العالمین کے رحمت کو طلب کرتے ہیں تو ان کی زبان سے نکلے ہوئے مبارک کلمات اس میں حسن ادب کیا ہے تقاضا کیا ہے سلیقہ کیا ہے حقیقت کو کس طرح وہ بیان کرتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام کی دعا کو آپ دیکھیں جو میں نے ابھی پڑھی آپ کے سامنے جو سورۃ الاعراف کے اندر ہے. سب سے پہلی چیز جو ہے جو کامیابی کی ہے یعنی ابلیس کیوں برباد ہوا اور حضرت آدم علیہ السلام اس معاملے کے بعد بھی کیوں کامیابی سے ہم کنار ہوئے ان میں پانچ چیزیں علماء نے ذکر کی ہیں تفاسیر کے اندر. فرمایا سب سے پہلی چیز جو ہے اپنے کیے پر نادم ہونا. واہ واہ. اپنے کیے پر نادم ہونا اعتراف جرم ہونا کہ ہاں میں نے یہ غلط کام کیا. نادم ہونا شرمندہ ہونا گلٹی فیل کرنا اور اعتراف جرم کرنا کیونکہ دیکھیں غلطی ہو جانا یہ تو انسان کا کام ہے غلطی پر ڈٹ جانا اور اعتراف نہ کرنا یہ شیطان کا کام ہے. تو انسان جب تک انسان رہتا ہے اللہ رب العالمین کے عذابات کے منہ سے پھر جاتے ہیں. تو نادم ہونا اعتراف جرم کرنا اور پھر اپنے آپ کو ندامت اور ملامت کرنا کہ یہ کام میں نے کیوں کیا پھر زبان سے اللہ کے حضور استغفار کرنا اور پھر اللہ کی رحمت سے امید لگانا کہ میں نے اپنے آپ کو جتنا گرایا ہے اور میں تو گرا ہوا تھا وہ کریم رب ہے وہ ضرور مجھے معاف فرمائے. یہ پانچ چیزیں. ابلیس کے اندر کیا چیز تھی؟ وہ نادم نہیں ہوا اعتراف جرم نہیں کیا خود کو ملامت کرنے کی بجائے اس غلطی پر کہ میں نے کیا کیا میں تو بالکل پارسا ہوں میں نے کیا کیا اعتراف جرم نہ کرنا. تو یہ چیز جب نادم نہیں ہوں گے آپ اعتراف جرم نہیں کریں گے آپ اپنی غلطی کو تسلیم کر کے اپنے آپ کو ملامت نہیں کریں گے تو آپ میں رجوع نہیں پیدا ہوگا آپ توبہ کی طرف نہیں آئیں گے. اور جب آپ توبہ کی طرف نہیں آئیں گے تو وہ توبہ کی طرف نہ آنا یہ چوتھی چیز. اور پانچویں چیز جب آپ توبہ کی طرف بھی نہ آئے اور توبہ کی طرف ابھارنے والی چیز معافی مانگنے کی طرف ابھارنے والی چیز وہ ندامت ہوگی وہ خود کو ملامت کرنا ہوگا وہ اعتراف جرم ہوگا. اور جب یہ تین چیزیں نہیں ہوئی تو بندہ رجوع نہیں کرے گا اور جب رجوع نہیں کرے گا تو نا امیدی آ جائے گی. شیطان کا نام ابلیس ہے یعنی اس کی صفت ہے صفت بد ہے. ابلیس کا معنی مایوس ہو جانا. تو اب بندے کا ہمارے ہاتھ کیوں نہیں اٹھتے اللہ کے حضور ہم معافی کیوں نہیں مانگتے اللہ سے اس لیے کہ ہم نادم نہیں ہیں ہم نے اعتراف جرم نہیں کیا ہم نے ابھی تک اپنے آپ کو غلط یقین نہیں کیا. جس دن میں اور آپ اور ہم سب مل کر اپنے آپ کو قصوروار مان لیں گے کہ ہم نے غلطیاں کی ہیں اور اپنے آپ کو نادم کریں گے اس وقت ہم اللہ کے حضور گڑگڑانے کے لیے آئیں گے. اور جب گڑگڑانے کے لیے آئیں گے تو ایک بھکاری بھی اگر کسی سے گڑگڑا کے مانگتا ہے تو اس کی عطا پر اس کی امید ہوتی ہے تو خود امید پیدا ہوگی. اور جب ہم اپنے آپ کو قصوروار نہ سمجھے نادم نہ ہو اور خود کو بڑی شیخی بگاریں کہ نہیں میں تو بڑا ساہوکار ہوں تو اس وقت توبہ کی کیفیت نہیں سب زبانی جمع خرچ ہوگا اور اس کے آگے کیا صفت ہوگی نا امیدی ہوگی. یہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا جی مجھے کسی کی کوئی حاجت نہیں. اسی وجہ سے نا امیدی میں ابلیس ہلاک ہوا تھا اور امید کی اس فضا میں حضرت آدم علیہ السلام دوبارہ جنت پہنچے اور اپنی اولادوں کو لے کر پہنچے. کیا بات ہے. اچھا یہ بتائیں شاہ صاحب کہ یہ جو آزمائش اور امتحان کا ہم تذکرہ کرتے ہیں عموماً کاروباری لوگ بھی اپنے گفتگو میں کہتے ہیں پتہ نہیں آج کل کام نہیں چل رہا کوئی آزمائش آ گئی ہے کوئی امتحان ہے اللہ کی طرف سے یا سفر پہ جا رہے ہوں تو بالکل عین وقت پہ وہ کینسل ہو جائے ٹرپ
वापस रुक गए, फिर कोई काम आया है, फोन आ गया भाई चले आ जाए, वो काम होने वाला है, फिर कोई रास्ता बना, एन वक्त पे कैंसलेशन हो जाती है। तो आपस में ये बात की जाती है या गुफ्तगू की जाती है कि लगता है कोई आजमाइश है, लगता है अल्लाह को इम्तिहान ले रहा है। इसी तरह से कारोबार में नुकसान हो जाए, फैक्ट्री है आग लग गई तो भी कहा जाता है कि जो है ना वो इम्तिहान है अल्लाह की तरफ से। ये अजाब की एक शक्ल है आजमाइश, इम्तिहान इससे मुंसलिक है या ये एक अलग चीज है, इसकी अलग हिकमत है? ये हमारी कैफियत पर है शबीर भाई। जो बदकार हैं, जो अल्लाह के किसी कानून को फॉलो नहीं करते, जो निजाम को फॉलो नहीं करते, जो उसके अल्लाह के निजाम को फॉलो करने से मुराद किया है अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते, और अल्लाह का शुक्र अदा करने से मुराद किया है कि जो उसने नेमतें हमें दी हैं ना हम उसके फराइज के ख्याल रखते हैं, जिन चीजों से वो नाराज हो जाता है ना हम उसका ख्याल करते हैं, जो चीजें उसको पसंद नहीं है हम उसका ख्याल नहीं करते। तो जब हमारे आमाल इतने हो जाएं और हम खुदा ना करे इतने सख्त दिल और ढीठ हो जाएं कि हमारे नजदीक कोई बुराई बुराई ना रहे, अल्लाह की इज्जत का कोई पास ना रहे, तो अब जो मुश्किलें आएंगी ये तो अजाब है। अच्छा, इसको आप अजाब कह सकते हैं, ठीक है, हमारे अमाल की वजह से। लेकिन एक बंदा हत्तल इम्कान कोशिश करता है कि मैं नमाजें भी पढ़ूं, बीवी बच्चों के हुकूक भी अदा करूं, अल्लाह के हुकूक भी अदा करूं, रिस्क हलाल भी कमाऊं, हत्तल इम्कान वो कोशिश करता है। लेकिन ये जो आप बात बता रहे हैं कि फिर उसके सामने जनाब जो है कि तबीयत का खराब हो जाना, हादसात का शिकार हो जाना, इसको हम कह सकते हैं कि ये आजमाइश, क्योंकि नेकोकारों के लिए ये तमाम चीजें आजमाइश होती हैं, और जो बदअमल जो खुदा को से गाफिल हो चुका है, उसके निजाम की उस बुनियाद को वो उखेड़ने के पीछे आ गया है, तो उसके सामने ये तमाम चीजें अजाब होती हैं। अब आप देखें अंबिया इकराम सामने, उनके सामने जो चीजें खड़ी हो रही हैं वो आजमाइश है, लेकिन जब काफिरों के सामने वो चीज आ रही है तो वो अजाब है। वो हमारी जात से है कि हम अगर अल्लाह के फरमान बरदार बंदे हैं और अल्लाह की फरमान बरदारी कर रहे हैं हत्तल इम्कान जितना इंसान कोशिश करे, फिर अगर मुशक्कतें आए तो आजमाइश के लिए, और आजमाइश इसलिए है कि उसमें बंदा सब्र करे तो उसके दर्जे बुलंद हो जाए। और किसी सियाने ने बड़ी खूब बात की है, कारोबारी व्यापारी इस बात को देख रहे होंगे तो मेरी बात से गोया कि बिल्कुल वो एतराफ करेंगे कि हर बंदा चाहता है छोटी छोटी सी मूड़ी लगाओ और नफा ज्यादा लगाओ। सही। तो अब देखिए मोमिन वो है कि जो इस दुनिया में आने वाली परेशानी के सामने इसलिए साबित कदम रहता है, कहता है जी इंसान 50 साल जिंदा रहेगा, 60 साल जिंदा रहेगा, 70 साल जिंदा रहेगा, तो ये थोड़ी सी जिंदगी जो है ये अल्लाह के कानून के तहत गुजारी जाए। और अल्लाह के कानून के तहत गुजारने से मुराद ये नहीं कि मजबूर होकर, उससे असल दुनिया का फायदा भी हमें हासिल हो जाएगा, लेकिन ये थोड़ी सी जिंदगी अगर हम अल्लाह के हवाले कर दें और तो वो ना खत्म होने वाली जिंदगी जो कितने करोड़ों साल की होगी, अरबों साल की होगी, और फिर मैदान मैशर, तो ये कि छोटी सी मूड़ी लगाकर खैर की वा, वा, और ना खत्म होने वाला अजर बंदा हासिल कर। क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। चलते हैं वक्फे की जाने, वक्फे के बाद जब लौटेंगे तो इफ्तार मजेदार का सेट भी तैयार होगा, देखते हैं आज हमारे शेफ मेराज हमारे सामने कौन सी डिश बना रहे हैं। मेरा ख्याल है चिकन समोसा और नमकीन लस्सी है, तो वहां जाकर आपसे गुफ्तगू करेंगे मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदेद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है बरकत रमजान ट्रांसमिशन के साथ न्यूज वन से बरह रास्त। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें रोजाना एक डिश आपके सामने तैयार की जाती है। आज है चिकन समोसा पेटिस और साथ है नमकीन लस्सी। मौजूद है हमारे साथ शेफ मेराज, सेगमेंट का नाम है इफ्तार मजेदार। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम सलाम। चलें चिकन समोसा पेटीज या चिकन पेटिस? चिकन समोसा पेटीज, क्योंकि इसका जो शेप है वो स्क्वायर उसमें होगा तो अच्छा। इसको पेटीज का हमने नाम दिया है, बनेगा समोसे की तरह से। अच्छा, ये जो चौकोर होता है? हाँ चौकोर। अच्छा, मेरा बेटा जब घर में कोई ऐसी चीज पकती है ना तो पता है क्या बताए, ये तकिया देना मुझे वो जो हमारे कुशन पड़े होते हैं ना उसकी शक्ल होती है। जी जी बिल्कुल, क्योंकि एक समोसा तो तिकोन होता है। सही, ये आप चौकोर बनाए, ये चौकोर बनाएंगे। अच्छा, इसके लिए चिकन हमने बॉईल कर लिया पहले से। हाँ। और इसके अंदर जो मसाले में डाल रहा हूँ मैं बता देता हूँ, हरा धनिया थोड़ा सा काट के डाल दिया है, हरी मिर्चें हैं और लहसुन है, उसके अलावा इसमें नमक डलेगा आधी चमची, लाल मिर्च पीसी हुई, थोड़ी सी कुटी हुई मिर्चें, ठीक है, ये जीरा और धनिया पिसा हुआ है मिक्स, थोड़ा सा ये डाल दिया, थोड़ा सा चाट मसाला, ठीक है, और इसको अब हम मैश कर लेंगे अच्छी तरह से। इसको जब ये चूरा हो जाएगा तो फिर इसको हम, ये व्हाइट क्या है, व्हाइट जो पड़ा हुआ ये तो शुगर है,
शुगर, ये नमक है जो मैंने डाला है, ठीक है। उसके बाद इसको मांडा पट्टी में, ये है, इसको करके ना इस तरीके से, मैं इधर बता देता हूँ, मांडा पट्टी। अच्छा, इस पे भी बड़ा रश होता है भाई रमजान में। जी बिल्कुल साहब, ये इस तरीके से रखा जाएगा, बड़ा रश होता है। और यहाँ पे चिकन रख के ना हम इसको ऐसे रैप करेंगे, ये इस तरीके। वाह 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 वाह, तो ये पूरा एक समोसा बन, ये तकिया बन गया, तकिया बन गया। ठीक है, ठीक है, जबरदस्त। तो ये हम स्टार्ट करें, आप स्टार्ट करें। माशाल्लाह, हम गुफ्तगू कर रहे हैं अजाब इलाही पे। उजागर साहब क्या कहेंगे? अच्छा उजागर साहब, ये बताएं कि बाहर से फोन आए मुझे किसी का, फिर शाह साहब से भी पूछेंगे इस पे, बाहर से फोन आए मुझे किसी का गोरे का जो मुस्लिम ना हो, और वो मुझे कहे कि मिस्टर शब्बीर आप बताएं कि ये सब क्या हो रहा है, तो मैं कहूँ ये अल्लाह की तरफ से अजाब है। तो वो कहेगा आप मुझे किसी और मानो में समझाओ। हम गैर मुस्लिमों को कैसे समझें? पहले शाह साहब आप बता दें, फिर उजागर साहब कि गैर मुस्लिमों को कैसे समझाएं कि ये क्या है, क्योंकि उनको तो ये अजाब और अंबिया कराम की उम्मतों पे कैसे आया, ये एक शक्ल है और इसका रास्ता तौबा व इस्तगफार है, उनको कैसे बताएं, या ईसाई और यहूदी इस बात पे कायल हो जाएंगे? देखिए, सबसे पहली बात है कि अगर वो गोरा भी है तो वो किसी ना किसी मजहब का तो होगा। जी ठीक है, जाहिर सी बात है, ज्यूस होंगे या वो क्रिश्चियन होंगे, तो उनके सामने तो तमाम चीजें वाजे हैं कि ये रिएक्ट तो होता है इंसान की बदअमलियों की वजह से अजाबात का सिलसिला। हजरत सैयदना ईसा अला नबीना अलैहि सलातो सलाम की मुबारक जिंदगी को अगर आप देखें और आपकी मुकद्दस जिंदगी को देखें और आपकी अम्मी जान सैयदा आफीफा पाकीजा मरियम रदी अल्लाह तआला अन्हा की जिंदगी को देखें, तो वहां पर भी जिन्होंने सही और दुरुस्त काम नहीं किए अजाबात का सिलसिला हुआ। हजरत दाऊद अला नबीना अलैहि सलातो सलाम की मुबारक जिंदगी को देखें, सुलेमान अलैहि सलाम की जिंदगी को देखें, हजरत मूसा और इब्राहिम अला नबी अलैहि सलातो सलाम की जिंदगी को देखें, तो यकीनन वो लोग जो कम तोलते थे, जो मिलावट करते थे, जो लोगों को धोखा देते थे, जो लोगों की अमानत में खयानत करते थे, जो मुसाफिरों को लूट लेते थे, जो लोगों का मजाक उड़ाते थे, जो पाकबाज औरतों पर तोहमतें लगाते थे, जो गैर अखलाकी हरकत करते थे, यानी हर वो चीज जो इस निजाम और कायनात को फासिद करने वाली, उसके निजाम को फासिद करने वाली थी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला का एक जो है कि वो अजाबी सिलसिला आता था। ठीक है, रहे कम्युनिस्ट और एथिस्ट किस्म के लोग जिनकी ये बकवासात थी कि कहां है खुदा, और किसी ने लिखने के यहां तक लिखा कि माजल्ला हमने उसे ताले में बंद करके समंदर में फेंक दिया, इस किस्म की जो लिखते थे और अपनी अटकल पिछू मारते थे, तमाम चीजें उनके सामने थी। अब आप देखें तमाम जराए सामने के अंदर मौजूद है, लेकिन एक ऐसा वायरस कि जो जदीद पैमाइश के बावजूद वो देखा नहीं जाता, और आज साइंस ये कह रही है कि उसके वजूद में इतनी बारीकी है कि अगर उसको 500 गुना बढ़ा दिया जाए तब भी वो देखा नहीं जा सकता, तो उसने पूरी कायनात को हिला कर रख दिया है। तो उनको ये सोचना चाहिए कि ये क्या हो रहा है, उसको ये सोचना चाहिए कि आपके अंदर से जो आवाज आ रही है कि आप कितने कसूरवार हैं, आप कितने साहूकार हैं, कि आपके अंदर से आवाज नहीं आ रही है कि जनाब ये हमारे हाथों का करा धरा है, तो ये इंसान की फितरत की आवाज है, इस तरफ गौर करनी चाहिए। ये नहीं कि एक बंदा मुतालबा ही गलत करे तो हम उसकी गलती की तरफ चले जाएं, वो मुतालबा कुछ भी करें लेकिन जो उसका सही रुख है उसको हम वाजे करें। क्या बात है। अच्छा, और शाह साहब की बात इसलिए दुरुस्त है उजागर साहब के जो अमरीका के सदर है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने कोई एक से डेढ़ हफ्ते पहले, चूंकि वो रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कोरोना पे सिचुएशंस जो भी बनती हैं तब्दील होती है बताते हैं, उनके साथ उनकी पूरी कैबिनेट होती है, वो तरक्की याफ्ता मुल्क है लेकिन वो इस चीज में आड़ महसूस नहीं करते, डेली बिला नागा वो रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, पूरी टीम एक्सपर्ट्स मौजूद है। उसने कहा, मैंने सुना, उसने कहा लगता है कि अब हमें दुआ की तरफ जाना पड़ेगा। बोले जो सूरत हाल है इस पर मैं ये कायल हो चुका हूं कि लगता है अब हमें रब से दुआ करनी पड़ेगी, और फिर उसने यही बात अपने ट्विटर पैगाम में भी कही। जी उजागर साहब, बिल्कुल ठीक है आपने, अगर सर्वे किया जाए ना, आज भी अगर हम पूरी दुनिया का सर्वे करते हैं तकरीबन खासतौर अमेरिका का, तो 80% वो लोग हैं जो अल्लाह की जात पर यकीन रखते हैं, आखिरत पर यकीन रखते हैं, जन्नत और दोजख पर यकीन रखते हैं। और हम देखते हैं कि आज पूरी दुनिया है कि जब भी वो मजबूर होती है तो समझते हैं कोई जात है जो उनके फैसलों को तोड़ भी देती है और फैसलों को जोड़ भी देती है। तो आज यहूद नसारों को भी देखें, आप देखें वो अबुल अंबिया हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मानते हैं, वो कायल है, और यहूद नसारा ऐसी बात नहीं कि वो आसमानी किताबों के मुनकर हो या ऐसी चीजों के मुनकर हो। तो बहरहाल एक चीज ऐसी है, गैर मरी कुव्वत है, नादीदा ताकतें हैं जो उनको नजर आ रही है और उनके अंदर से आवाजें आ रही है। आप देखें तो सही, आज पूरी दुनिया के अंदर 300 साल की तरक्कियां हैं, आसमान में उड़ते हुए जहाज आज जमीन पर आ गए, समंदर में फैले हुए जहाज
किनारे में लग गए। तो 300 साल की उनकी ताकत ने उन्हें जवाब दे दिया है और एक ऐसी कुवत जो नजर नहीं आ रही है उसने पूरी दुनिया का निजाम ऐसा बिगाड़ कर रख दिया है, वो तौबा तिल्ला की तौबा की तरफ आ गए हैं। तो यहां मैं कहूंगा आप देखें कि जब भी कौमों पर अजाब आता है तो उनको चाहिए कि वो इज्तिमाई तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें। जैसे आपने कहा कि उनका हमें लगता है कि दुआ की तरफ आना ही होगा, तो आज पूरी कौम को चाहिए कि हम दुआ की तरफ आए, तौबा की तरफ आए, इस्तिग़फ़ार की तरफ आए। जब तक हम इज्तिमाई तौबा नहीं करेंगे इस अजाब से बाहर जो सूरत बनती है, देखो अजाब तो बन गया, आपको इसको अजाब माने या ना माने, आप इसको इताब का नाम दें, अजाब का नाम दें, बीमारी का नाम दें, एक सिचुएशन सामने आ गई। वला नब्लुअन्नकुम बिशय्इन मिनल खौफि वल जुई व नक्सि मिनल अमवाल वल अनफुसि वस्समरात। ये सारी चीजें आज इस लॉकडाउन के अंदर नजर आती है और हमसे मुकम्मल जो है आजमाइश की घड़ियां हैं, इम्तिहान की घड़ियां हैं। बल्कि सीधी बात में तो ये कहूंगा कि इम्तिहान कैसा, ये तो हमारे हाथों के करतूत हैं, हमारे गुनाहों की सजाएं हैं। आज मैं देख रहा हूं कि लोग कसरत के साथ तिलावत कुरान भी नहीं कर रहे, मोबाइल में लगे हुए, हर वक्त व्हाट्सएप, फेसबुक, इंटरनेट, गूगल से लगे हुए, आज भी वो सच्ची इबादत की तरफ, सईदों की लज्जत की तरफ नजर नहीं आ रहे। अल्लाह अल्लाह। तो जब तक हम इस तरफ नहीं आएंगे तो मुझे लगता है ये अजाब टलने वाला नहीं। चले जी, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू की शाह साहब ने भी और उजागर साहब ने भी, माशाल्लाह अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। चले जी, चिकन समोसा पेटिस अब क्या हो रहा है, आपने उसके साथ कुछ किया है उस चिकन के साथ? जी सर, दिखाएं। तो मैंने मैश कर दिया, मैश कर दिखाएं। वाह वाह जी जी, अब इसकी ये शक्ल बन गई। अब आप इसको समोसा पट्टी में फिक्स करेंगे? फिक्स कर रहा हूं। किस तरह करेंगे जरा बताएं। एक इस तरीके से रख ली, एक इस तरीके से रख ली, ये प्लस बना ली, प्लस बना दिया, प्लस अल्लाह करे सब कुछ प्लस हो जाए, अच्छाई वाली चीज है। बिल्कुल। और इसमें बीच में हमने ये चिकन रख देना है, ये दे, ठीक है जी, चिकन आ गया। उसके बाद ये वाला जो नीचे वाला पोर्शन है ये पहले ऊपर आ जाएगा, ठीक है, ताकि ये रैप हो जाए। और ये अच्छा, ये क्या लगाया आपने? ये बेसन थोड़ा सा या मैदा घोल के रख लें ताकि ये अच्छा, आपस में चिपक जाए। ये खाने का समत मोड है, खाने का समत जिससे चिपक जाता है, इससे चिपक जाता है। बेसन का, बेसन का हो या मैदे का भी पेस्ट बना सकते हैं, पेस्ट बना, इससे जरा चिपक जाता है, इससे चिपक जाता है। तो ये फ्राई के टाइम पे ना खुलेगा नहीं, जब हम फ्राई करेंगे। वेरी गुड, इसमें से कुछ भी बड़ा जबरदस्त पूरा स्क्वायर बनाया ये जी, खूबसूरत लग रहा है माशा, दिखाए जी। वाह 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 वाह। गुलाम मुस्तफा कादरी साहब माइक ले लें तो एक कलाम सुन लेते हैं माशाल्लाह। तो शेफ मेराज अपना काम करें और हाफिज गुलाम मुस्तफा कादरी साहब से कलाम सुन जी। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कहाँ जाऊँ मैं ए मेरे आमीन। मुझे भीख दो तेरे भीख पर, मुझे नाज है तेरे भीख पर ही पला मिटा लिया, इस
کسی واسطے میری شان ہے تیری خاک پاس جڑا ہوں میں مجھے بھی علی مولا زہارا کے چین کا مجھے صدقہ دو حسن کا علی مولا زہارا کے چین سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوبصورت انداز میں کلام پیش کیا ہمارے حافظ غلام مصطفیٰ قادری صاحب نے. اچھا شاہ صاحب, عذاب سے ریلیٹ کرتے ہیں ویسے تو ہم الگ موضوع بھی لیں گے, استغفار کو, مغفرت طلب کرنا کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اے اللہ اس کو ٹال دے, اس میں کیفیت کیا ہونی چاہیے؟ اور ہمارے پاس ماہ رمضان ایک نعمت آ گئی, پھر اس میں دو لمحات آ گئے سحر اور افطار کے, تو افطار کے وقت اگلے تمام دنوں میں اس عذاب کے آزمائش کے ٹلنے کے لیے لوگوں کو عین افطار کے وقت استغفار کی کون سی صورت اختیار کرنی چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے بہت خوبصورت جگہوں کا آپ نے انتخاب کیا, سحر اور افطار یہ دعاؤں کے مستجاب اور مقبول کرنے ہونے کا وقت ہے. صحیح. اور رمضان شریف تو پورا ہی مغفرت اور غفران, اور یہ جو عشرہ چل رہا ہے یہ عشرہ رحمت ہے. صحیح. اس کے بعد کا عشرہ جو عشرہ مغفرت ہے, اور آخری عشرہ جو اتقم من النار, گردنوں کا جہنم سے آزاد ہونا ہے, یہ اس مبارک مہینوں کے تین عشرے اور تین دہائیوں کا سلسلہ ہے. لیکن اس میں بات وہی آ جاتی ہے کہ جو ہم مانگ رہے ہیں اس میں ہم کتنے سنسیئر ہیں. صحیح.
جس طرح بھی علامہ اجاگر صاحب نے ذکر کیا کہ آپ نے تو سارا وقت اسی چیز میں مبتلا کیا ہے کہ اب تنہا ہو کر آپ ساری دنیا میں اسی معاملات کے ساتھ آپ ہیں اور یہ تمام کیفیات آپ پر اثر نہیں ہو رہی، یعنی خدا نہ کرے کسی کے سر پر دھڑام سے یہ چیز آئے، جب وہ اس چیز کو محسوس کرے یا طوفان کے آنے سے پہلے جو اس کی سرسراہٹ ہے اس سے پہلے بندہ اپنا سہارا کر لے اور اپنے آپ کو محفوظ کرے. صحیح. میں نے اس سے پہلے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یقیناً ان عذابات کو نہ ہمارے کوئی وسائل ٹال سکتے ہیں نہ ہماری دوائیاں ٹال سکتی ہیں، یہ اسباب اور ذرائع ہیں، اس کو بروئے کار لایا جائے گا لیکن یہ اللہ رب العالمین جل وعلا کی مرضی اور اس پر قدرت پر ہے، اور اللہ کو راضی کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے کہ ہم اس کی بلندی کو یقین کر لیں اور ہم جتنے پست اور بونا اور خاکسار ہیں اس حقیقت کو ہم سمجھ لیں کہ ہماری حیثیت اور اوقات کیا ہے. اور آپ دیکھیے کہ ایک چھوٹے سے وائرس نے اس طرح بار بار ذکر کیا جا رہا ہے کہ ساری دنیا کو اس نے ہلا دیا، اتنی بڑی بڑی حکمت عملی بنانے والے لوگ اس کے اندر جناب جو ہے کہ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے ہیں، اور کیسز پیچھے سے لگاتار جس طرح بھی آپ ذکر فرما رہے تھے وقفے کے اندر کہ وہ پیچھے سے آ رہے ہیں، وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے ہیں. تو یقیناً جس طرح آپ نے ایک شخص کا نام بھی لیا کہ اس نے یہ کہا کہ دعاؤں کی طرف آیا جائے، رجوع اللہ کی طرف آیا جائے. دعاؤں کا سب سے بڑا سہارا یہ ہے کہ اس کی قبولیت کب ہوگی یہ اللہ کے علم میں ہے، لیکن تسلی آپ کو اسی وقت ہو جائے گی. واہ واہ. اب آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اس مرض کے اندر جتنا شور ہے، جتنا اس کو بتایا جا رہا ہے، میں اس کی نفی نہیں کرتا، جو مخلص لوگ اس کے حفظان صحت کے تدابیر بتا رہے ہیں، لیکن اس میں کئی لوگ ہیں کہ جناب جس پر صرف میں، ہمارے علاقے کے قریب کچھ لوگوں کی بات ایسی آئی کہ اس کے اوپر یہ کہ جناب یہ پوزیٹو آیا ہے اور وہ نہیں تھا، لیکن وہ بندہ ہارٹ اٹیک اس کو ہو گیا. یعنی ایک ڈپریس بھی بندہ اتنا ہو جاتا ہے، ڈپریشن اور خوف کی بھی سزا ہے. تو خوف سے جان چھڑانے کا ایک ہی طریقہ، اب آپ دیکھیں دولتیں آپ کی رہ گئی، بڑے بڑے کروڑوں روپے کے گھروں کے اندر آپ محفوظ گویا کہ محصور ہو گئے، آپ کے کاروبار محصور ہو گئے. تو ایک چیز ہے وہ اطمینان دل ہے، نہ وہ آپ کو گھروں سے مل رہا ہے نہ وہ مال سے مل رہا ہے، اور اطمینان دل کا سب سے بڑا طریقہ جو ہے وہ دعا ہے اور رجوع اللہ ہے. دعا کب قبول ہوگی اور کب قبول نہیں ہوگی یہ تو اللہ کے علم ہے، اس کا دیر میں قبول ہونا بھی ہمارے نفع میں ہے، فوراً ہو جانا قبلہ وہ بھی ہمارے نفع میں ہے. لیکن یہ ہے کہ دعا جب بندہ مشکلات میں اللہ کے حضور ہاتھ اٹھاتا ہے اور اس کی آنکھیں بھر آتی ہیں، اس کی چشم، اس کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، تو وہ خود اپنی دل کی کیفیت کو دیکھتا ہے کہ سامنے اگر پہاڑ جیسا طوفان بھی کھڑا ہو تو اگر آپ کے اندر اطمینان موجود ہیں تو پھر وہ مشکل نہیں رہتی. واہ. تو لہذا یہ جو کہا جا رہا ہے کہ کرونا سے لڑنا ہے، میں نے کہا اللہ سے ڈرنا ہے. واہ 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 واہ. اور اللہ رب العالمین سے استغفار کرنا ہے. یقیناً ڈرنے کے حوالے سے جو حکمت عملی ہے وہ اپنی جگہ پر درست ہے، لیکن اس لڑنے کے لفظ کی بجائے، یعنی جو لڑنے سے مراد یعنی مقابلہ کرنا ہے، اس کا حل نکالنا ہے، یقیناً وہ تمام حفظان صحت کی صورتیں ہیں، لیکن سب سے پہلی چیز اللہ سے رجوع ہے. اور وہ میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کی تھی کہ سب سے پہلے میں اور آپ اعتراف جرم کریں. صحیح. اپنی کھال میں ہم واپس آئیں، اپنی خود ساختہ پارسائی، اپنی خود ساختہ شیخیت، اور ہم گویا کہ ایک الحاد کے اندر مبتلا ہیں. یہ تو مولویوں کی باتیں جی، ٹیلی ویژن بند کیجئے، اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہم نے کہا ٹیلی ویژن کھولے یا نہ کھولیں، آپ بند کریں یا کچھ بھی کریں، آپ چاہے انگلش اخبار پڑھیں یا اردو اخبار پڑھیں، آپ چاہے انگریزی بولیں چاہے اردو بولیں، چاہے آپ اربوں روپے کے گھروں کے اندر رہیں یا جھوپڑے کے اندر رہیں، چاہے آپ کے پاس بہت بڑی گاڑی ہو یا پیدل ہو، کچھ بھی کریں، آپ کو رجوع تو اللہ سے کرنا پڑے گا. تو یہی اس کا ایک واحد حل ہے. آپ اس کو مولوی کہیں یا غیر مولوی کہیں، مولوی بھی اللہ کا محتاج ہے اور غیر مولوی بھی اللہ کا محتاج ہے. مولوی ہونے کا معنی، یعنی اب جو بھی بندہ اگر اللہ کی بات کرے، اللہ کی دین کی بات کرے، توبہ رجوع کی بات کرے، تو کہنے لگے کہ جناب یہ تو مولوی ہو گیا ہے. تو میں نے کہا اگر اللہ سے رجوع کرنے کی بات مولوی ہونا ہے تو الحمدللہ آج سارا پاکستان مولوی ہے. میرا وہ بھائی جس نے پینٹ شرٹ پہنا ہے پھر وہ بھی مولوی ہے، میں نے جس کا نام داڑھی ہے یا نہیں وہ بھی مولوی ہے، جو اللہ سے محبت کرتا پھر وہ بھی مولوی ہے. تو لہٰذا دین کو بدنام کرنے کے لیے خامخا کی یہ بات جو چلائی جاتی، اس میں تھوڑا توازن ہونا، اعتراف جرم ہونا چاہیے، ندامت ہونی چاہیے اور خود کو ملامت کرنا چاہیے، اور پھر توبہ کرتے ہوئے اللہ کی رحمت سے امید رکھنا چاہیے. یہ سینوں کو تمانیت دینے والا ہے کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. میں یہاں پر بیٹھ کر بھی اگر اس پر عمل نہ کروں تو یہ بیکار ہے. تو لہذا منصب، مقام، علم، منصب، تمام چیزیں اپنی جگہ پر، جو اپیرنس جو اس کا ظاہر ہے، تقاضا اس کا باطن کے اندر یہ ہے کہ دل کے ساتھ اللہ کے حضور رجوع کیا جائے،
اس کی رحمت پر امید کی جائے، اعتراف جرم کیا جائے، اپنی خطاؤں کا محاسبہ کیا جائے اور توبتن نصوحہ کیا جائے کہ آئندہ میں اس جرم کو نہیں دہراؤں گا، بلکہ فوراً نیکی کا کام کرے، کبھی گناہ ہو جائے فوراً نیکی کا کام کر کے عملی شکل دے، صورت دے کہ ایک نیکی کا کام جو ہے وہ اللہ کو راضی کرتا ہے اور آپ کے کیے ہوئے توبہ کی صداقت کی دلیل بن جاتا ہے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، زبردست۔ اور جیسے شاہ صاحب نے کہا نا کہ جب بھی ہم کہتے ہیں نا کہ دعا کی طرف آ جائیں، استغفار کی طرف آ جائیں، ارے آپ تو مولوی ہو گئے۔ میں نے اس لیے امریکی صدر کی مثال دی کہ وہ مولوی بھی نہیں ہے، وہ مسلمان بھی نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں نا کہ اب سمجھ میں سب کو آ رہا ہے، اچھے اچھوں کی بدماشی نکل گئی ہے، گردنوں سے سریا نکل گیا ہے، سارے غنڈوں کی غنڈا گردی نکل گئی ہے، جتنے سینے چوڑے کر کے گھوم رہے تھے نا وہ سارے کے سارے ان کی ہوا نکل گئی ہے۔ لہٰذا اس بات کو سمجھ لیں کہ یہ موقع مل رہا ہے رمضان میں کہ ہم اپنے گردنوں سے سریا نکال لیں، اپنی طبیعتوں سے غنڈا گردی نکال رہے ہیں، یہ جو ہم بد اخلاقی گالم گلوج ہر کسی پر چڑھ دوڑتے ہیں اور دیکھتے نہیں ہیں سامنے کون ہے، تو یہ تکبر کی جو کیفیت ہے کم ہو جانی بلکہ ختم ہو جانی چاہیے۔ بہت شکریہ جی۔ کہاں پہنچا دیکھیں ذرا شیف معراج، بڑی خوشبو آ رہی ہے جی، تیار کر لیے ہیں کچھ ہم نے، واہ واہ واہ۔ اچھا اس کو یہ تلنے کی ٹیکنیک بتائیں کہ کلر کتنا ہو جانا چاہیے، کچھ لوگ جلا دیتے ہیں میرے جیسے۔ ہاں جلا، یہ جل اس لیے جاتا ہے کہ اس کو تیز گرم تیل میں کبھی نہیں ڈالنا، جو بھی سموسا کا آئٹم بنا ہوا ہو خاص طور سے اس کا پٹی کا، تو درمیانی آنچ کے تیل پہ ڈالیں اور یہ آہستہ آہستہ فرائی ہوگا تو یہ خود بخود کڑک بھی ہو جائے گا، کرسپی ہو جائے گا اور جلے گا۔ اور نکالیں کب، اس کا کلر کیا ہو جائے تو نکالیں، بس لائٹ براؤن دیکھیں، یہ گولڈن کہتے ہیں ہم۔ اچھا یہ کنفرم ہے کہ اس کے اندر آپ نے جو مسالہ ڈالا ہے وہ بھی پک چکا ہوگا؟ وہ اگر یہ تو ویسے پکا ہوا ہی ڈالا تھا ہم نے، پکا ہوا ہی ڈالا، لیکن اگر کچا بھی ڈالتے ہیں ایسے وانٹون بنتا ہے تو وہ پک جاتا ہے، پک جاتا، اتنی دیر میں پک جاتا، لیکن اس کا براؤن ہونا ضروری ہے، اس کا براؤن ہونا، ورنہ یہ مزہ نہیں کرے گا، کرسپی نہیں ہوگا تو مزہ نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے جی، چلتے ہیں بریک کی جانب، کیونکہ لاہور کی افطار بھی قریب، پھر کراچی کی افطار بھی قریب، اور مناجات کا ٹائم بھی ہو گیا ہے، دعا کا ٹائم بھی ہو گیا ہے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں برکت رمضان کے ساتھ، جو کہ افطار کے بابرکت لمحات میں آپ نیوز ون سے دیکھ رہے ہیں براہ راست، اور افطار کا دسترخوان سج چکا ہے یہاں کراچی میں۔ کچھ دیر کے بعد انشاءاللہ تعالی افطار کا وقت ہو جائے گا، اناؤنسمنٹ ہم یہیں سے کریں گے، اذان مغرب بھی یہیں سے براہ راست دی جائے گی۔ اس وقت میں ہوں ڈیٹول کے کاؤنٹر پر، اور آپ کو پتا ہے کہ آج کل کرونا وائرس کی وجہ سے زیادہ تاکید کی جا رہی ہے اس بات کی کہ آپ اپنے ہاتھوں کو 20 سیکنڈ تک بار بار دھوتے رہیں، بچوں کو بھی سکھائیں، خود بھی دھوئیں، اور یہ COVID-19 کے لیے WHO کا جو پورا چارٹر، پورا اصول، پرنسپل، جو ان کے نکات آئے ہیں اس میں یہ شامل ہے کہ آپ نے ہاتھ دھونا ہے، اور بالخصوص ایسی کمپنی کا آپ انتخاب کریں جو اینٹی بیکٹیریل پروڈکٹس بناتی ہو، کافی عرصے سے بناتی ہو، اس میں اس کا ایکسپیرینس ہو۔ ہم پچھلے سال بھی یہ ترغیب دے رہے تھے اور یہاں پر بچوں کو ہم بلاتے تھے، وہ ڈیٹول سے اپنے ہاتھوں کو صاف کرتے تھے، دھوتے تھے، اور ماں باپ کو بھی تلقین کرتے تھے کہ جب بچے کھیل کود کر کے گھر پہ آئیں تو رسمی کاروائی کے طور پر صرف ہاتھ نہ دھلوائیں بلکہ پراپر ہینڈ واش کروائیں۔ تو اب ہم ایک مرتبہ پھر روزانہ کی طرح آج آپ کو ہاتھ کس طرح سے پراپر دھونا ہے 20 سیکنڈ تک وہ ڈیٹول کے اس ہینڈ واش سے کر کے بتاتے ہیں، اور میرے ساتھ ہمارے ڈیٹول کے ساتھی بھی ساتھ ہیں۔ یہ آپ نے جی ٹھیک ہے، اور یہ پانی میں آپ نے لیا، اب یہ رسمی کاروائی نہیں ہے، یہ پورا آپ نے ہاتھ پہلے ہتھیلیاں لے لیں، اب آپ نے پیچھے لے لیا، یہ آپ نے پراپر اس کو، جس کو کہتے ہیں نا وہ خواتین برتن مانجتی ہیں، ہاتھ مانج رہے ہیں آپ نے ایک طرح سے، یہ ناخون یہ دیکھ، کون سا کیمرہ لے رہا ہے، ہاں یہ دیکھ، یہ پراپر یہ کیا آپ نے، یہ تو ہم وضو میں بھی کرتے ہیں، دیکھیں ہمارے دین کتنا خوبصورت ہے، سب پہلے سے بتا دی، یہ ہتھیلی کے بیچ میں، لوگ کہتے ہیں نا کہ اس میں خارش ہو تو پیسہ آتا ہے، بس یہی سمجھ کے کر لیں شاید پیسہ بھی آ جائے گا، تو ویسے نہیں سمجھتے تو یوں سمجھ لیتے، لیکن یہ ہاتھ دھونے کا پراپر طریقہ ہے۔ ٹھیک ہے، تقریباً 20 سیکنڈ ہو چکے ہیں، اور خوشبو بھی زبردست آ رہی ہے دیکھیں، اور اس سے جب خوشبو آتی ہے تو ویسے ہی ذہن بھی تازہ ہوتا ہے اور ایک سکون سا محسوس ہوتا ہے، اور ہاتھ جب آپ اس طرح سے طریقے کے ساتھ مکمل دھوتے ہیں، صاف کرتے ہیں، تو اس سے آپ کی طبیعت میں بھی ایک تازگی آ جاتی ہے۔ تو یہ ہمارا ڈیٹول کا
یہ پیغام تھا کہ آپ ڈیٹول کو استعمال کریں اور کوشش کریں کہ آج کل جو سچویشن ہے اس میں ٹیشو پیپر کا استعمال کریں. ہمارے ساتھ شیف معراج ہیں. شیف معراج ریکیپ کر دیں, چیز آپ کی بن گئی ہے چکن سموسا پیٹس اور ساتھ ہی نمکین لسی, بہت دکھنے میں اچھی لگ رہی ہے, خوبصورت پریزنٹیشن. کیا کہیں گے اس کے ریکیپ کے بارے میں؟ جی اس میں جو ہم نے چکن پہلے سے بوائل کر لی تھی اس کے بعد جو اس میں انگریڈینٹس ڈالے وہ میں بتا دیتا ہوں. نمک, لال مرچ کٹی ہوئی ڈالی ہے اس میں پسی ہوئی, اور تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالا, اور ہری مرچیں اور لہسن اور تھوڑا سا دھنیا, اس کو مکس کر لیا. اس کے بعد سموسا پٹی یہ لے کے ایزیلی اویلیبل ہے, مارکیٹ میں مل جاتی ہے, تو اس کو لے کے ہم نے دو پٹیوں کو رکھنا ہے پلس کے شیپ میں, اور پھر اس میں چکن رکھ کے اس کو ریپ کر دینا ہے. ٹھیک ہے, پھر ہلکی دھیمی آنچ پہ اس کو فرائی کرنا ہے, اور یہ تیار ہے. اور لسی جو ہے اس میں ہم نے دہی لیا ہے اور دودھ جو ہے ملک, اور اس میں تھوڑا سا نمک ڈالا ہے آج اور چینی, تو اس کے حساب سے بنائی ہے. بہت آپ کا بہت بہت شکریہ شیف معراج, آپ روزانہ تشریف لاتے ہیں اور اچھے اچھے کھانے ہمیں بنانا سکھاتے ہیں. کرشی کی جانب سے پیغام ہے, گرمیاں ہیں, افطار کے بابرکت لمحات میں کرشی کو اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں اور افطار کرشی کے ساتھ کریں, یہ آپ کی گرمی اور حرارت کی جو کیفیت ہے اس کو ختم کرتا ہے. چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں مناجات اور دعا, اس کے بعد ٹرانسمیشن کا اختتام کریں گے علامہ نثار اجاگر صاحب درس تراوی سے. سیگمنٹ کا نام ہے برکت افطار. ادری صاحب مناجات پیش کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم وسلم. درد دل کر مجھے عطا یا رب, درد دل کر مجھے عطا یا رب, دے میرے صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. مولا کریم ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, ہمارے ماں باپ کے اور تمام امت کے مولا کریم گناہوں کو معاف فرما. مولا کریم افطار کا وقت ہے, روزے کو مولا کریم اپنی بارگاہ میں قبول فرما. مولا کریم ماؤں بیٹیوں بہنوں بزرگوں کے مولا کریم اٹھے ہوئے ہاتھ, نن ننے بچوں کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی فریاد مولا کریم اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما. اس عالم اسلام پر اپنا خاص فضل و کرم فرما. مولا کریم موجودہ صورتحال کے اندر جو پوری دنیا اس وقت مولا کریم اس وائرس کے مولا کریم صورت کا شکار ہے, اپنے فضل سے اور اپنے خاص فضل سے اس افطار کے وقت کی خاطر مولا کریم اس سے امت کو محفوظ فرما, مملکت خداداد پاکستان کو محفوظ فرما, جو مریض اس میں مبتلا ہو چکے انہیں شفا عطا فرما. مولا کریم جو اس میں مبتلا ہو کر اس دنیا سے رخصت ہو گئے اپنے فضل سے انہیں درجہ شہادت عطا فرما. مولا کریم جو کاروبار اور دیگر معاملات کی پریشانیاں اور مولا کریم روک تھام ہوئی ہے, مولا کریم اس صبر پر ہمارے ان بھائیوں کو بہترین اجر, اور یہ حالات جیسے بہتر ہوں تو دین دنیا کی مولا کریم فراوانیاں ان کا مقدر فرما.
تمام امت کے حوالے سے مولا کریم بھی انہوں نے یہ اہتمام کیا ہے اور صبر کیا, اس کا بہترین اجر عطا فرما دے. مولا کریم جن کے بچے ہیں ان کے لیے مولا کریم خیر فرما دے. مولا کریم ہمیں تمام فرائض اور عبادات کا پابند فرما دے, ہمیں گناہوں سے نفرت عطا فرما دے, نیکیوں کا شوق عطا فرما دے. صف اول میں آ کر یا الہ العالمین جو اس وائرس میں مولا کریم اور اس وبا کی روک تھام کے لیے تیرے فضل سے کوشش کر رہے ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں مولا کریم اور مولا کریم جو ان کے ساتھ ادارے کے لوگ موجود ہیں, مولا کریم پولیس ہے, رینجرز ہیں اور دیگر اور لوگ جو اپنے معاملات خیر کے لیے صف اول میں آ کر مولا کریم جو اس کے علاج و معالجے کے طور پر حفظان صحت کے لیے کوشاں ہیں, مولا کریم ان کی اس خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف مقبولیت عطا فرما. اور جو لوگ لوگوں کو اویئر کر رہے ہیں اور مولا کریم اس کی تمیز دلا رہے ہیں اور لوگوں کے دلوں کے اندر مولا کریم اس کی احتیاط اور تیری جانب رجوع کی کوششیں کر رہے ہیں, مولا کریم ان تمام حضرات کو اس کی بہترین جزا اور اس کا بہترین بدل عطا فرما دے. مولا کریم اس پروگرام کے منعقد کرنے والوں کو اس کا بہترین بدل و فضل عطا فرما دے. تو سے مانگا مولا کریم وہ بھی عطا فرما, جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آج ہمارا دوسرا پارا ہے, اس کے مضامین اس کا خلاصہ آج آپ کے سامنے پیش کروں گا. ایک مرتبہ سقید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عتبہ بن ربیعہ یہ آیا اور اس کا یہ گمان یہ تھا کہ اپنی سحر بیانی کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں آئے گا اور آپ کو معاذ اللہ مبعوث کر دے گا اور اس کے بڑے جوہر دکھائے گا. اس نے آ کے باتیں شروع کر دی, دنیاوی پیشکش کی, مال و متاع کی پیشکش کی, دیگر سامان کی پیشکش کی. میرے آقا دو عالم کے داتا صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ حامیم سجدہ کی 13 آیات آپ نے تلاوت فرمائی. جیسے ہی میرے نبی نے تلاوت فرمائی ابھی خاموش ہو گیا اور سنتا رہا, خود مبہوت ہو گیا اور واپس اپنی قوم کے اندر آیا اور آ کر کہنے لگا کہ میں نے رسول اللہ سے ایسا کلام سنا ہے کہ باخدا اس سے پہلے اس کی مثل کوئی کلام نہیں سنا. کہا کہ نہ وہ شعر ہے, نہ وہ جادو ہے, نہ وہ کہانت ہے, ان قریب اس کا ایک بہت بڑا نتیجہ ظاہر ہو کر رہے گا اور اسلام پھیل کر رہے گا. تو یہ پتا چلا کہ عتبہ بن ربیعہ اسلام کا دشمن ہے, پیغمبر اسلام کا دشمن ہے, مگر جب قرآن کا اعجاز سنتا ہے, قرآن کی زبان سنتا ہے تو خود مبعوت ہو کر رہ جاتا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ دنیا کے تمام فصیح, عرب کے بڑے بڑے فصحا, تمام بلیغ وہ قرآن کی فساد کے آگے سجدہ ریز ہو جاتے ہیں اور جھک جاتے ہیں, تسلیم کرتے ہیں کہ قرآن جیسی کتاب اور اس جیسا بیان پوری دنیا میں اس کی مثل کچھ نہیں ہے. پہلا پارا جہاں ختم ہوتا ہے, کہا کہ یہ بنی اسرائیل کی عادات تھی, یہ ان کا طریقہ تھا جو تمہارے سامنے بیان کر دیا گیا. ان کی کمائی ان کے ساتھ ہے اور تمہاری کمائی تمہارے ساتھ ہے, اور اللہ تعالیٰ تم سے پرسش کرے گا اور ان کے بارے میں تم سے پرسش نہیں ہوگی, ہر ایک سے وہی پرسش ہوگی جو وہ عمل کرے گا. دوسرے پاری کے اندر سب سے پہلے جو تذکرہ ملتا ہے آپ جانتے ہیں, کہا گیا کہ قل للہ المشرق والمغرب یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. اے حبیب آپ فرما دے, کہا کہ بیوقوف لوگ قبلے کی تبدیلی کے متعلق سوال کریں گے, کیونکہ جب مسلمان مدینے کے اندر آئے ہیں, صحابہ آئے ہیں, مہاجر آئے ہیں, تو ان کا قبلہ بیت المقدس رہا, قبلہ اول. تو اب یہ دیکھنا مقصود یہ تھا کہ رسول کی اتباع کرتے ہیں یا ان کا دل ابھی تک وہیں پر خانہ کعبہ کی طرف جھکا ہوا ہے, یہ رسول اللہ کی اتباع کی طرف جھکا ہوا ہے. اب صحابہ اس آزمائش پر کامیاب اترے ہیں اور تقریباً 17 ماہ کے آس پاس اور انہوں نے قبلہ اول کی طرف نماز پڑھی ہے, اور اب دل میں خواہش یہی تھی میرے نبی کی, بار بار خواہش ابھر کر آتی تھی, کاش وہی مسلمانوں قبلہ بن جائے, بیت اللہ شریف مسلمانوں کا قبلہ ہو جائے. اب لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دی ہے, اللہ نے فرمایا قل, اے حبیب آپ فرما دے, للہ المشرق والمغرب یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. فرما دے کہ سارا مشرق سارا مغرب, یہ شمال جنوب, یہ ساری سمتیں اللہ ہی کے لیے ہے اور وہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ پر چلاتا ہے. فرمایا قد نرا تقلب وجھک فی السماء, ہم دیکھ رہے ہیں اے حبیب آپ کا بار بار آسمان کی طرف نگاہ اٹھانا, فلانولینک قبلۃ ترضاہا, تو ضرور ہم تمہیں پھیر دیں گے اس قبلے کی طرف
جو آپ کی خوشی ہے, فولی وجہ کا شطر مسجد حرام, تو پھر ابھی پھیر لیجئے اپنا منہ مسجد حرام کی طرف. یعنی حضور بار بار آسمان کی طرف دیکھتے تھے, یہ ادا بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرما دی ہے. اور یہاں پر یہ بات یاد رکھیے گا, اس آیت کی بہت بڑی اہمیت ہے. علماء کرام نے, مفسرین نے اس سے 13 مسائل اخذ کیے ہیں, کیونکہ حضور کا بار بار آسمان کی طرف نگاہ اٹھانا, التجا کرنا دل کے اندر اور ایک خواہش کی کا دل کے اندر اظہار کرنا, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آپ کا قبلہ بدل دیا ہے اور فرما دیا اس میں بحث نہ کرو. فرمایا کہ تمام مشرق ہو یا مغرب, شمال ہو یا جنوب, اس سمتی کیا ہے؟ سمت تو اصل یہی ہے کہ تمہارا دل کے ساتھ اس کی بارگاہ میں جھک جانا. اس ساری سمتیں اسی کے لیے ہیں. الذین آتیناہم الکتاب یعرفون کما یعرفون ابناہم, کہا کہ جنہوں نے ہم نے کتاب عطا فرمائی وہ آپ کو اس طرح جانتے اور پہچانتے ہیں کہ جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. کیونکہ تمام آسمانی کتابوں کے اندر میرے نبی کا تذکرہ ہے, میرے نبی کا چرچا ہے. آسمانی کتاب ہر کتاب کے اندر, ہر صحیفے کے اندر رسول اللہ کا آنا اور آپ کے آنے کی خوشخبری حضرت عیسیٰ نے بھی دی ہے. آپ کی دعا ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمائی ہے. اور اس لیے اہل کتاب آپ کو اس طرح پہچانتے تھے, الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناہم, وہ آپ کو اس طرح جانتے پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. اور یہ حق سے جان بوجھ کر منہ پھیرتے ہیں, جان بوجھ کر اشتباہ کرتے ہیں اور پھر جاتے ہیں. کہا کہ تم جہاں کہیں ہو تو اپنے چہرے کو قبلے کی طرف پھیر لو, اور تمہارا قبلہ مسجد حرام ہے. جہاں بھی نماز پڑھو تمہارا رخ قبلے کی طرف ہونا چاہیے. پھر اللہ فرماتا ہے, اور وہ دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی, اللہ کہ میری نسل میں سے اپنا ایک نبی بھیج جو تیری جو یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون. اے حبیب, ان قریب میری نسل میں سے ہی اپنا وہ رسول بھیج جو ان پر تیری آیتیں تلاوت کرے, ان کا تزکیہ کرے, ان کو کتاب و حکمت کا علم سکھائے اور ان کو بتائے, اور تمہیں وہ تعلیم فرماتا ہے جس کا تمہیں علم نہ تھا. اب یہ دیکھیے کہ دعا تو کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تقریباً 2500 سال پہلے, اور یہاں پر اللہ فرما رہا ہے کہ جو ابراہیم نے دعا کی تھی ہم نے تمہیں وہ رسول بھیج دیا ہے, تمہیں وہ رسول بھیجا ہے تاکہ وہ تمہیں تعلیم دے, آیتیں پڑھ کر سنائے, تمہارے پاک کرے, تمہارا تزکیہ کرے اور تمہیں کتاب و حکمت سکھائے. اور وہ سکھاتا ہے, تمہیں وہ تعلیم فرماتا ہے جس کا تمہیں علم نہ تھا. تو ناظرین محترم, یہاں یہ پتہ چلا کہ اللہ کی بارگاہ میں لوگ کہتے ہیں کہ وہاں پر دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی. دعا ضرور قبول ہوتی ہے, مگر اس کے علم میں ہے دعا کب قبول ہوگی, کیونکہ فوراً قبول ہو جانا یہ بھی ہمارے نفع کے لیے ہے, اور تاخیر سے قبول ہونا یہ بھی ہمارے نفع کے لیے ہے. آپ دیکھیے یہاں پر رسول اللہ کے بارے میں وہ دعا جو ابراہیم نے کی تھی اسی کا تذکرہ یہاں پر ہو رہا ہے. پھر فرمایا فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ, اور تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا, اور میرا حق مانو, میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری نہ کرو. یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم اللہ کا نام لیتے ہیں تو ہمارا ذکر ہوتا ہے, ہم اللہ کا چرچا کرتے ہیں ہمارا چرچا ہو جاتا ہے. یہ اہل ایمان جو ہے, اہل معرفت, وہ اس میں وقت کرتے ہیں کہ ہم اللہ کا نام لیتے ہیں اور اللہ جیسی اس کی شان ہے وہ ہمارا نام لیتا ہے. فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, ایمان والو نماز سے اور صبر سے مدد چاہو, صبر اور نماز سے مدد مانگنی ہے. ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ تعالیٰ صابرین کے ساتھ ہے. اور پھر بتایا گیا کہ اسلام اس چیز کا نام نہیں ہے کہ صرف تم زبانی کلامی اسلام میں داخل ہو جاؤ, صرف کلمہ پڑھ لو, بلکہ نہیں, یہاں مشقتیں بھی ہے, یہاں جہادی زندگی بھی ہے, اور تمہیں اپنی زندگی داؤ پہ بھی لگانی ہے, اس کے نام پر قربان بھی کرنی ہے. یہاں فرمایا گیا جو فی سبیل اللہ مارے جائیں انہیں مردہ تک نہ کہو, تمہیں شعور نہیں ہے, تمہیں ادراک نہیں ہے ان کی زندگی کیسی ہے, یہ اللہ جانتا ہے. اور ان کو اللہ نے کیسی قوت دی ہے, کیسی زندگی دی ہے, یہ اللہ پاک زیادہ جانتا ہے, لیکن تمہیں صحیح معنوں میں اس کا ادراک نہیں. اور آج کل کا ماحول جو ہے, کہا جاتا ہے کہ یہ عذاب ہے, عتاب ہے, آیا یہ ایسی وبا ہے, تو قرآن میں اللہ فرماتا ہے
ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین, اور تمہیں ہم ضرور آزمائیں گے کچھ خوف کے ذریعے, بھوک کے ذریعے, اور مالوں میں کمی کر کے, تمہاری جانوں میں کمی کر کے, تمہیں بیمار کر کے, اور تمہاری پھلوں میں کمی کر کے. بعض اللہ فرماتے ہیں پھلوں سے مراد یہاں پر اولاد بھی ہے. تو پتہ ہی چلا کہ تمہارے پھلوں میں کمی کر کے, تمہاری اولاد میں کمی کر کے, تمہاری جان میں کمی کر کے, تمہیں خوف کے ذریعے, بھوک کے ذریعے, ہر طریقے سے تمہاری آزمائش ہوگی. تو میرے بھائیوں, ہمیں غور کرنا ہے کہ وہ مالک رحمان ہے, رحیم ہے, مگر وہ جبار بھی ضرور ہے, وہ قہار بھی ضرور ہے, وہ ذل جلال ہے, وہ جلال والا ہے. تو جب اس کی پکڑ ہوتی ہے تو بڑی شدید ہوا کرتی ہے. ان بدشا ربی کلا شدید, بے شک اللہ کی پکڑ بہت سخت ترین ہے. اور پھر جن پر مصیبت پہنچتی ہے اور جو کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ بے شک ہم اللہ ہی کے مال ہیں اور ہمیں اسی کی طرح پھرنا ہے. پھر یہاں پر صفا اور مروہ, اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ, کہ بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیاں ہیں. اور یہاں سے پورا حج کا طریقہ بھی آگے بیان کیا جائے گا. اور یہ جو آیت مبارکہ ہے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ, اور بے شک تمہارا معبود ایک معبود ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں مگر وہی بڑی رحمت والا, بڑا مہربان ہے, وہ تم پر رحمت کرنے والا ہے. کہا جاتا ہے کہ یہ آیت مبارکہ اسم اعظم ہے, یہ آیت مبارکہ اسم اعظم ہے. پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو تخلیق کیا ہے, دن کو رات سے بدلا, رات کو دن سے بدلا, یہ ترتیب ایام جو ہے, اور جو بڑے بڑے جہاز سمندر میں چلا دیے ہیں ان میں لوگوں کے لیے نفع ہے, اور جو کچھ آسمانوں سے اتارا یہ بدلیاں, یہ بارش, یہ اللہ کی طرف سے ہے, اور جو پانی اتر رہا ہے اسے زمین کی زندگی ہے, اور گویا کہ مردہ ہو زمین ہونے کے بعد اللہ دوبارہ سرسبز و شادہ فرما دیتا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی سب قدرتیں ہیں. اور پھر اس نے زمین میں چوپائے پھیلا دیے ہیں, یہ سب اس کی طاقت اور قدرت ہے. ہواؤں کو اسے چلایا ہے, بادلوں کو چلا دیا ہے, اور انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا ہے بین السماء والارض, جو کچھ آسمان میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں ہے. اور پھر فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ, اور کچھ لوگ اللہ کے سوا ایسے ہیں جو اللہ کو چھوڑ کر معبود بنا لیتے ہیں, وہ شرک کرتے ہیں, مشرک ہو جاتے ہیں. مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, اور ان سے اس طرح محبوب رکھتے ہیں, ایسی محبت کرتے ہیں کہ جیسے معاذ اللہ اللہ سے رکھتے ہیں. لیکن جو ایمان والے ہیں, فرمایا وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, لیکن جو ایمان والے ہیں وہ اللہ سے بڑھ کر کسی اور سے محبت نہیں کرتے, ان کے نزدیک سب سے پہلے محبت جو ہے وہ رب کی ہے, کیونکہ اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے اور ہم اسی کی اطاعت کرتے ہیں. پھر فرمایا کہ اے ایمان والو, اے لوگو, کھاؤ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے حلال پیدا کیا ہے. فرمایا یا ایو الناس کلو مما فی الارض حلالا طیبا, جو اللہ تعالیٰ نے حلال طیب و طاہر تمہارے پیدا کیا ہے اسے آپ کھائیں, حرام کا سوچے بھی نہیں. لیکن جب تک آپ کی غذا حلال نہیں ہوگی, آپ نے دعائیں قبول ہوں گی, نہ عبادتیں قبول ہوں گی, نہ سجدے, نہ یہ تراویاں, نہ یہ روزے, کیونکہ تمہاری غذا حلال نہیں ہے, نہ تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. تو آپ کے کپڑے حلال ہونے چاہیے, آپ کی غذا حلال ہونی چاہیے, آپ کی نگاہیں پاک ہونی چاہیے, آپ کی مجلسیں پاک ہونی چاہیے, کیونکہ اسلام صرف خانقاہوں کا مذہب نہیں ہے کہ عبادت خانوں میں مذہبی رسوم کو ادا کر لیا یہ اسلام ہے, نہیں, بلکہ گھر میں اور گھر سے باہر, مسجد میں, بازار میں, مدرسے میں, سیاست و حکومت میں, تجارت و معاشرت میں, ہر جگہ اسلام ساتھ ساتھ رہتا ہے اور تمہیں احکام سکھاتا ہے. یہی ایک مسلمان کی سچی محبت ہونی چاہیے. فرمایا انما یامرکم بالسوء والفحشاء, اور بے شک تم لوگ شیطان کے نقشے قدم پر مت چلنا, کیونکہ شیطان تمہیں بری باتوں کا حکم دیتا ہے, وہ فحاشی کی باتیں تمہیں سکھاتا ہے اور برے کاموں کی طرف تمہیں دعوت دیتا ہے. اس لیے تمہیں اس سے بچنا ہے. انسان گونگا ہو جاتا ہے, بہرا ہو جاتا ہے, اندھا ہو جاتا ہے, اتنی شیطان کی پیروی کرتا ہے, دجالی فتنوں کی اتنی پیروی کرتا ہے کہ اسے اسلام نظر نہیں آتا. آج ہم میڈیا میں دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ضرور ہیں کہ جو اسلام نہیں دیکھتے بلکہ دجالی قوتوں کے ساتھ مل جاتے ہیں, اور صرف پیسوں کی خاطر,
اپنا مذہب بیچ دیتے ہیں, دین بیچ دیتے ہیں, اور یقیناً بہت خسارے کا سودا ہے. آپ دیکھیں آپ کی زندگی کتنی ہے, 50 سالہ 60 سالہ 70 سالہ, تو یہ مختصر زندگی ہے, آخرت کی ایک طویل زندگی ہے, بہت لمبی زندگی ہے. تو اس طویل زندگی کے اندر ہمیں اپنے رب کو راضی کرنا ہوگا. اور پھر فرمایا کہ بے شک وہ لوگ ہیں جو اللہ کے احکام کو چھپاتے ہیں, ایسے بھی لوگ ہیں جو اللہ کے احکام کو چھپاتے ہیں اور اپنی منمانیاں کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جنہیں علماء کہا جائے, علماء سو ایسے ہیں کہ جو اپنی مفادات کی خاطر, پیسوں کی خاطر, کھنکتے ہوئے سکوں کی خاطر وہ اسلام کو بیچنا چاہتے ہیں, دین کو بیچنا چاہتے ہیں, اور وہ اپنے پیٹ کے اندر ثمنًا قلیلًا بہت کم پیسوں کے بس یہ سودے کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں, جہنم کا ایندھن بھر رہے ہیں, اور پھر اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ان کو جہنم میں ڈال دے گا, ان کے دم نہیں دیکھے گا اور ان کو عذاب ہوگا. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, اور ان کی طرف اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. پھر کہ جو اللہ کی محبت میں عمل کرتے ہیں, اپنے مال کو اس کی محبت میں خرچ کرتے ہیں, اپنے قرابت دار, یتامہ, مساکین اور مسافروں کے لیے, سائلین کے لیے, بھکاروں کے لیے اور غلاموں کے لیے وہ اپنے مال میں سے خرچ کرتے ہیں, تو اللہ انہیں بڑا پسند فرماتا ہے. اور یہاں پر پھر اقامت صلات اور ادائے زکات کا حکم ہے. قرآن میں جگہ جگہ نماز کو قائم کرنا اور زکات کو ادا کرنے کا حکم دیا گیا. فرمایا کہ اے ایمان والو, پھر فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل, تم پر فرض ہے کہ جو ناحق مارے جائیں ان کے خون کا بدلہ پورا پورا دیا جائے. تو قصاص کے پورا بیان ہے اور دیت کا پورا بیان ہے, کیونکہ کسی کو ناحق نہیں مارا جا سکتا. ایک انسان کی زندگی پوری انسانیت کی زندگی ہے, ایک انسان کی جان بچانا گویا کہ تمام انسانیت کی جان بچانا ہے. اس لیے یہاں پر قصاص اور دیت کے احکام بیان کر دیے گئے. اور یہاں پر پھر روزوں کا بیان شروع ہو جاتا ہے کہ اے ایمان والو, تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی ہو جاؤ, پرہیزگار ہو جاؤ. تو روزے کا اولین مقصد تقویٰ ہے, پرہیزگاری ہے. روزے اللہ نے فرض کر دیے ہیں. ہلکی ہلکی بیماریوں کا بہانہ نہ بنائے, روزوں سے یاد رکھیں. ابھی میں بیان سن رہا تھا, ایک صاحب کہہ رہے تھے کہ روزہ رکھنے سے قوت مدافعت کم ہو جاتی ہے, روزے نہ رکھے. تو یہ کیسی باتیں کرتے, یہ کیسے دین سے بیزار لوگ ہیں. حالانکہ طبی عملہ کہہ رہا ہے, اطباء کہتے ہیں, ڈاکٹرز کا کہنا یہ ہے کہ نظام کے لیے روزہ بہت ضروری ہے, اور روزہ رکھنے سے انسان کا نظام بڑھتا ہے, طاقت رکھتا ہے اور قوت مدافعت بڑھ جاتی ہے. تو ایسے کم سے کم ہمیں باتیں نہیں کرنی چاہیے جو اسلام سے بیزاری والی باتیں ہوں, دین سے بیزاری والی باتیں ہوں. ہم مسلمان ہیں, ہمیں اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جانا ہے. اور یہاں پر چوں چرا نہیں کر سکتے کہ میرے دل میں یہ چاہ رہا ہے, میرا دل یہ چاہ رہا ہے, میری مرضی یہ ہے, بلکہ اللہ یہ چاہتا ہے اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. آگے شراب کے بارے میں حکم ہے, اور یہ بتایا گیا شراب کے بارے میں بالکل ذہن سازی کی جا رہی ہے کہ کہا گیا اس میں منافع قلیل ہے, بہت کم فائدے ہیں, اور نقصانات اس کے زیادہ ہیں. علمی طور پر, عقلی طور پر, معاشرتی طور پر, عمرانی طور پر بتایا گیا کہ شراب کے فوائد بہت قلیل ہے مگر اس کے نقصانات بہت زیادہ ہے. کیونکہ شراب کو جو حرام قرار دیا گیا ہے وہ آہستہ آہستہ قرار دیا گیا, ابھی ذہن سازی ہو رہی ہے, کیونکہ ان کے خون کے خمیر کے اندر, ان کے اندر شراب کے وہ رسیا تھے, شراب کے عادی تھے, اس لیے شراب کے بارے میں ان کو اس طرح بات سمجھائی گئی تاکہ آہستہ آہستہ ان کو شراب سے دور کر دیا جائے. تو یہ قرآن کا اعجاز ہے, قرآن کے متعلق یہی ہے. جب تک میں اور آپ قرآن کے قریب نہیں آئیں گے ہم سمجھ نہیں سکیں گے. آپ دیکھیں, اگر آپ ڈاکٹر سے دوا لے کر آ جائیں اور دوا لے کر پاکٹ میں لے کر گھومتے رہیں, کیا آپ کو شفا ہوگی؟ جب تک آپ گلے سے نیچے نہیں اتاریں گے آپ کو شفا نہیں ہو سکتی, یقینا نہیں ہو سکتی. اس لیے اب یہاں پر دیت کے مسائل بھی آگے آ رہے ہیں کہ دیت کیا ہے, قصاص کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کہ عدت عورتوں کیا ہے, نکاح, طلاق, عدت, اور مدت رضاعت کیا ہے. مدت رضاعت کے بارے میں بتایا کہ دو سال ہے, مدت رضاعت 2 سال ہے, یہ ٹائم بتایا گیا ہے. اس لیے مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم قرآن کو زیادہ سے زیادہ سمجھے, اپنے اندر اتارے, قرآن کی محبت پیدا کرے. جتنی ہم دیگر زبانوں کے متعلق محبت پیدا کرتے ہیں اس سے زیادہ ہمیں عربی سے محبت ہونی چاہیے, کیونکہ قرآن کی زبان عربی ہے,
اور رسول اللہ کی زبان عربی ہے اور جنت کی زبان عربی ہے, تو یہ مضامین دوسرے پارے کے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. انشاءاللہ تعالی کل تیسرا پارہ بیان کریں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام مالک رام, اسلام زندہ باد.